الحمد لله الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عزیز بہنوں، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ تعالی، اللہ تعالی کے سب احسان اور اس کے اذن سے ہم آج انشاءاللہ تعالی قرآن کریم کے پانچویں جز کا مطالعہ کرنے جا رہے ہیں. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں پڑھنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی قرآن کے ان معنی اور مفہوم کے لیے ہمارے ذہنوں کو، ہمارے دلوں کو کھول دیں. اللہ تعالیٰ اس کام کو ہمارے لیے آسان کر دے، اور اللہ تعالیٰ اس پر عمل پیرا ہونے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ تعالیٰ آج اس جز میں، جز نمبر 5 میں، ہم سورۃ النساء کی آیات جو ہیں انہیں پڑھنے جا رہے ہیں، آیت 24 سے لے کر آیت 147. تو انشاء اللہ تعالیٰ 100 سے بھی کچھ زیادہ آیات ہیں. جیسا کہ ہم نے پہلے ہی ڈسکس کیا تھا کہ اللہ رب العالمین نے جو ہے سورۃ آل عمران میں مسلمانوں کو یہ بات بتا دی کہ اب یہ تمہیں ایک اہم ذمہ داری پر معمور کیا جا رہا ہے، تمہیں اس جگہ پر رکھا جا رہا ہے جہاں اس سے پہلے اہل کتاب تھے. یہ منصب ان کے پاس تھا، لیکن اللہ رب العالمین نے وہ جو اسباب جن کی وجہ سے یہ منصب ان سے چھین لیا گیا، اب اس منصب پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اور ان کے ماننے والوں کو مبعوث فرمایا گیا. پھر اللہ رب العالمین نے اس صورت میں اس نئے معاشرے، اس نئے ریاست کی تشکیل جو ہے وہ کن بنیادوں پر ہو، اس کے لیے ہمارے لیے قوانین جو ہے یہاں پر جاری فرمائے. سو الحمدللہ، ہم نے کل سورۃ النساء ہی میں سب سے پہلے خواتین کے تعلق سے ذکر پڑھا، یتیموں کا پڑھا، وراثت کے قوانین جو ہے بہت زیادہ ڈیٹیلز میں، اور پھر اس کے بعد نکاح، خواتین میں سے کون سی جو ہے نکاح کے لیے حلال ہیں اور کون سی حرام ہیں. اب اسی موضوع کو جو ہے اس کے کنٹینیویشن میں اب اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ وہ عورتیں بھی تم پر حرام ہیں جو کسی دوسرے کے نکاح میں ہوں، البتہ ایسی عورتیں اس سے مستثنی ہیں جو جنگ میں تمہارے ہاتھ آئیں. یہ اللہ کا قانون ہے جس کی پابندی تم پر لازم کر دی گئی ہے. ان کے ماں سوا جتنی عورتیں ہیں انہیں اپنے اموال کے ذریعے سے حاصل کرنا تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے، بشرط یہ کہ حصار نکاح میں ان کو محفوظ کرو، نہ کہ آزاد شہوت رانی کرنے لگو. پھر جو ازدواج زندگی کا لطف تم ان سے اٹھاؤ، اس کے بدلے ان کے مہر بطور فرض کے ادا کرو. البتہ مہر کی قرارداد ہو جانے کے بعد آپس کی رضامندی سے تمہارے درمیان اگر کوئی سمجھوتا ہو جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، اللہ علیم اور دانا ہے. سو اللہ رب العالمین نے بہت کلیئرلی یہاں پر تفصیل فرما دی کہ نکاح جو ہے یہ محسن، احسان، حسن کے طور پر کیا جائے. حسن دراصل کہتے ہیں جس سے انسان نہ صرف محفوظ ہو جاتا ہے بلکہ وہ دوسرے کو بھی جو ہے حفاظت فراہم کرتا ہے. سو اللہ رب العالمین نے نکاح کو جو ہے ایک حسن سے جو ہے تعبیر فرمایا ہے. اسی طرح سے خواتین کے لیے اللہ رب العالمین نے، ایک نیک خاتون کے لیے اللہ رب العالمین نے محسنہ کا لقب جو ہے وہ سلیکٹ کیا ہے. محسنہ وہ ہوتی ہے جو ایک فورٹریس کی طرح ہے، جو ایک قلعے کی طرح ہے، جو دشمن سے بچاتا ہے، جو حفاظت کا سامان کرتا ہے. اسی طرح سے ایک نیک عورت کی تشبیہ جو نکاح میں ہوتی ہے اسے حسن سے تعبیر کیا گیا، اور اس رشتے کو بھی جو ہے احسان ہی کے طور پر جو ہے وہ گنوایا گیا. اللہ رب العالمین نے مہر کو یہاں پر ایک فریضہ قرار دیا،
यानी ये कोई ये महज एक अखलाकी बात या कोई एक मॉरली, जिसे आप कहेंगे, एक सुपीरियर ग्राउंड पे रहकर आप ये नहीं कर रहे हैं, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके लिए फर्ज करार दिया है। बाज लोग जो है मेहर को नऊज बिल्ला इस तरह से पेश करने की कोशिश करते हैं जैसे कि औरत का अजर हो, जैसे औरत जो है कोई खरीदने और बेचे जाने की चीज हो कि आपने मेहर देकर जो है उसे निकाह किया। ये इसकी एक बहुत ही भोंडी और एक बहुत ही वल्गर सी जो है एक्सप्लेनेशन है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेहर को फर्ज ठहराया है। देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है ये बात बावर कराना चाहते हैं कि जब तुम निकाह जैसी करारदाद, निकाह जैसे मुआहदा करो, तो ये कोई मामूली बात नहीं है, ये कोई गुड़िया गुड्डों का खेल नहीं है कि तुमने अभी कोई बात की, बाद में कोई बात की, ये एक बहुत अहम मुआहदा है। अब इंसान जिस किसी भी चीज को सीरियस लेता है उसमें जो है वो डेफिनेटली अपना माल भी लगाता है, बिकॉज यू नो उसको पता है उसकी सीरियसनेस। समय ना, आप जब भी कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जब भी उन्हें कोई अहम मुआहिदा करते हैं, तो उसके पीछे कोई ना कोई श्योरिटी तो आप रखते ही है ना। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है मर्द को इस बात पर जो है उभारा है कि देखो, तुम्हें अल्लाह ताला एक कवामियत की, अभी भी आयतें भी हम पढ़ेंगे, उस अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें उस ओहदे पर जो है वो रखने वाला है। अब तुम्हारे शायान निशान ये है कि जब तुम इस ओहदे को और इसका बार उठाने वाले बनो, तो शुरुआत में ही जो है तुम अपनी एलिजिबिलिटी को इस तरह से जाहिर करो कि तुम माल खर्च करके बताओ, यू नो, कि तुम इसकी एहलियत रखते हो, और ये भी कि तुम जो है इस मुआहदे को एक बहुत सीरियस और एक बहुत अहम जो है मुआहदा समझते हो। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ ये भी फरमा दिया कि मुसलमानों के लिए, चाहे वो लौंडियां हो चाहे वो आजाद औरतें हो, उनके साथ जो है रिलेशनशिप सिर्फ और सिर्फ निकाह के जरिए से ही जो है रखा जा सकता है। हम ये जानते हैं कि अरबों में, 7th सेंचुरी अरेबिया में गुलामों का, लौंडियों का जो है अपना एक निज़ाम जो है वो ऑलरेडी राइज था। कुरान करीम जब नाजिल हुआ तो कुरान करीम का तरीका ये है कि जो भी समाजी असलाहत होती हैं वो दर्जा बदर्जे की जाती हैं, वो एक लहजे में जो है पूरी की पूरी जो है पलट के नहीं रख दी जाती है, बिकॉज उसमें बहुत हिकमत पोशीदा है, उसमें बहुत सारे जो है बेनिफिट के पहलू पोशीदा है जिसको अभी हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। तो लौंडियों का मामला भी एक राइजुल वक्त प्रैक्टिस के तौर पर था और जिसे जो है इस्लाम ने रखा, लेकिन इस्लाम ने तदरीजन उसमें इस्लाह फरमाई और फाइनली जो है सूरत निसा की इस आयत में ये बिल्कुल हतमी तौर पर नाजिल फरमा दिया कि अब जब भी तुम निकाह करोगे या जिस इस औरत से जो है रिलेशनशिप रखोगे, वो मेहर देकर निकाह के हिसार में ही जो है वो हो सकता है। देखिए, यहाँ मोहसिनीन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ, साथ ही साथ मुसाफिहीन का लफ्ज भी इस्तेमाल हुआ। मुसाफिहीन कौन लोग होते हैं? मुसाफिहीन जो है वो लोग होते हैं जो जो इस हिसार में नहीं रहना चाहते, जो चाहते हैं कि हर जगह जो है वो अपना मुंह मारे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है कि अहले ईमान का शेवा ये नहीं होना चाहिए, वो निकाह के जरिए अपनी भी हिफाजत और हिमायत करें और जिसको वो अपने अकद निकाह में ले रहे हैं उसकी भी हिमायत का और हिफाजत का जिम्मा लें। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं, और जो शख्स तुम में से इतनी मुकद्दरत ना रखता हो कि खानदानी मुसलमान औरतों यानी मोहसनात से निकाह कर सके, उसे चाहिए कि तुम्हारी उन लौंडियों में से किसी के साथ निकाह कर ले जो तुम्हारे कब्जे में हो और मोमिना हो। अब अगर किसी के लिए जो है अपने आप को रोके रखना जो है मुश्किल हो रहा है और वो किसी आजाद औरत से नहीं कर सकता, तो उसके लिए एक जो है ये छूट दी कि वो लौंडियों से, बिकॉज लौंडियों से निकाह करना नस्बतन आसान होगा, उनकी मेहर भी जो है वो इतनी उसका बार इतना ज्यादा नहीं होगा, और उस माशरे में जो है जो एक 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 गुलाम की जो हैसियत है वो बिल्कुल अलग थी, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके साथ निकाह के लिए भी इस शर्त लगाई कि जस्ट बिकॉज वो लौंडी है और तुम उससे निकाह करना चाहते हो तो यहाँ पर भी उतनी ही सीरियसनेस दिखाओ। लेकिन साथ ही साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन अमीन अल्लाह ताला ये फरमाते हैं, अल्लाह तुम्हारे ईमानों का हाल खूब जानता है,
तुम सब एक ही गिरोह के लोग हो, लिहाजा उनके सरपरस्तों की इजाजत से उनके साथ निकाह कर लो और मारूफ तरीके से उनकी मेहर अदा करो, ताकि वो हिसारे निकाह में महफूज होकर रहें, आजाद शहवत रानी करती ना फिरें और ना चोरी छुपे आशनाइयां करें। फिर जब वो हिसारे निकाह में महफूज हो जाए और इसके बाद किसी बद चलने की मुर्तकिब हो, तो इन पर उस सजा की बनिस्बत आधी सजा है जो खानदानी औरतों के लिए मुकर्रर है। यानी अल्लाह का दीन जो है वो इतना ज्यादा उसमें किस्त और अदल और एहसान का रवैया है कि लौंडियों के जो हालात थे और लौंडियों के साथ जो मामला थे, तो अगर उनसे इस किस्म का कोई गुनाह हो भी जाए तो उनके लिए आधी सजा रखी, क्योंकि तो उनको खानदान की वो पुश्त पनाही हासिल नहीं होती है जो एक आजाद औरत को है। तो इनकारिज तो यही किया गया कि आजाद औरत से करो, लेकिन अगर ये मुमकिन ना हो तुम्हारे लिए कि तुम्हें हराम में मुलव्वस हो जाने का अंदेशा हो, तो इसकी इजाजत दी गई कि तुम लौंडियों से करो, लेकिन उनका भी जो है मेहर अदा करो। अब ये बात भी बता दी, देखिए ये सारे लेजिस्लेशन क्यों दिए जा रहे हैं? ये सारे लेजिस्लेशन दरअसल हमें इसलिए दिए जा रहे हैं कि हम एक पाक और साफ माशरा जो है वो वजूद में ला सके, एक ऐसा माशरा जिसमें सबके लिए अदल हो, सबके लिए रास्ती हो। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है हमारे लिए इन आयात को उतार कर, इन अहकामात और लेजिस्लेशन को उतार कर हमारे लिए सहूलत का सामान दिया है, और अल्लाह ताला ने हमारे लिए आसानी जो है वो पैदा कर दी है। जो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं, ये सहूलत तुम में से उन लोगों के लिए पैदा की गई है जिनको शादी ना करने से बंद तकवा की टूट जाने का अंदेशा हो, लेकिन अगर तुम सब्र करो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है और अल्लाह बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। अल्लाह चाहता है कि तुम पर उन तरीकों को वाजह करे और उन्हीं तरीकों पर तुम्हें चलाए जिनकी पैरवी तुमसे पहले गुजरे हुए सुलहा करते थे। वो अपनी रहमत के साथ तुम्हारी तरफ मुतवज्जे होने का इरादा रखता है और वो अलीम भी है। तो गर्ज ये कि अल्लाह ताला जो है कवानीन नाजिल फरमा कर हम पर नऊज बिल्ला कोई बोझ नहीं डालना चाह रहे हैं, बल्कि इंसान की फहम की, उसकी अंडरस्टैंडिंग की, उसकी कॉम्प्रिहेंशन की और फिर उसके नतायज अखज करने की एक लिमिटेशन है। हम सब जो है टाइम और प्लेस की बाउंडेशन में बंधे हुए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो मालिकुल मुल्क अल हय्युल कय्यूम है, जिसकी जात जो है हिकमत से लबरेज है, वो अल अलीम है, वो अच्छी तरह से वाकिफ है कि हमारे लिए कौन सी चीजें हैं जो बुनियाद का दर्जा रखती हैं, कौन सी चीजें हैं जो हमारे माशरे को सही और अच्छा रखने के लिए बहुत ज्यादा अहम है। सो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है बार बार इनकी ताकीद हमें फरमाते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें उसके अहकाम का पाबंद बनाए, उसकी नाफरमानी करने से बचाए। अब देखिए ये अल्लाह के कवानीन की हिकमत और फजीलत ही है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए खोल दिया और तुम्हें हिदायत दी, और ये हिदायत जो है तुमसे पहले के नबियों को भी दी जा चुकी है, और जब ये हिदायत किसी के शामिल हाल होती है तो ये ऐसा ही है कि जैसे अल्लाह चाहता है कि तुम उसकी जानिब पलटो। अल्लाह तो तुम पर रहमत के साथ तवज्जा करना चाहता है, मगर जो लोग अपनी ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी कर रहे हैं वो चाहते हैं कि तुम राह रास्त से हटकर दूर निकल जाओ। अल्लाह तुम पर सिर्फ पाबंदियों को हल्का करना चाहता है, क्योंकि इंसान कमजोर पैदा किया गया है। तो देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन भी इसे क्लैरिफाई कर रहे हैं कि अल्लाह ताला इंसान पे उतना ही बोझ डालता है जितना उसकी मुकदरत है। अल्लाह ने इंसानों के लिए भी वही कवानीन और वही अहकामात नाजिल फरमाए हैं जितनी की वो मुकद्दरत रखते हैं। अल्लाह ताला बखूबी और बहुत अच्छी तरह से वाकिफ है कि एक इंसान कितना बोझ सहार सकता है और उठा सकता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इस लेजिस्लेशन का मकसद तो तुमसे बोझों को हल्का करना है। वो सारे तोहमात, वो सारी फिजूल रसूमात जो तुमने अपने ऊपर आयद कर ली हैं, जिनका बोझ तुम उठाए हुए हो, अल्लाह का दीन आया ही इसलिए है कि तुम्हें उन सबसे आजाद करे। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, आपस में एक दूसरे के माल बातिल तरीकों से ना खाओ। अब देखिए ये निकाह के मामला हुए, अब यहाँ पर माल की हुरमत और जान की हुरमत जो अल्लाह ताला हमारे सामने पेश कर रहे हैं।
सबसे पहले फरमाया कि बातिल तरीकों से एक दूसरे का माल ना खाओ, लेन देन होना चाहिए आपस की रजामंदी से। तो गर्ज ये कि आपस की रजामंदी यानी किसी के साथ चीटिंग ना हो, किसी के साथ धोखेबाजी ना हो, तो ये तिजारत का सबसे मुसल्लमा उसूल जो है वो गिनवा दिया गया। और अपने आप को कत्ल ना करो, यकीन मानो कि अल्लाह तुम्हारे ऊपर मेहरबान है। जो शख्स जुल्म और ज्यादती के साथ ऐसा करेगा उसको हम जरूर आग में झोंकेंगे, और ये अल्लाह के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। तो अल्लाह ताला तो ये चाहता है कि जिस तरह वो रहीम है, इन अल्लाह काना बिकुम रहीमा, तुम भी आपस में एक दूसरे के साथ रहमाउ बैनहुम का जो है सुलूक अपनाओ, और इस तरह से जो है नारवा ज्यादतियां ना करो, चाहे वो जान की हो या वो माल की हो। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अगर तुम उन बड़े बड़े गुनाहों से परहेज करते हो जिनसे तुम्हें मना किया जा रहा है, तो तुम्हारी छोटी मोटी बुराइयों को हम तुम्हारे हिसाब से साकत कर देंगे और तुमको इज्जत की जगह दाखिल करेंगे। अब देखिए, ये एक तंबी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे लिए नाजिल करवाई, बिकॉज हमसे पहले के जो लोग थे उनका मामला ये रहा कि जब उन्हें अल्लाह का दीन, अल्लाह की शरीयत और अल्लाह का कानून मिल गया, तो फिर उन्होंने उस कानून में ऐसी बाल की खाल निकाली और उस कानून के यू नो उसके हर्फ के पीछे, उसके वर्ड के पीछे ऐसे पड़े कि वो उसके उस कानून की जो मगज था, उस कानून का जो रूह था, उसका जो मकसद था, उसी को भुला बैठे। तो होने ये लगा कि वो ऊँट के ऊँट निगल जाते और मच्छर जो है वो छानते रह जाते। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं, देखो तुम्हारी ये रविश नहीं होनी चाहिए। तुम अपने आप को बड़े बड़े गुनाहों से महफूज रखो, और तुम्हारे जो कबायर गुनाह है उन्हें हमने यहाँ पर लेजिस्लेट कर दिया है। हालांकि हम जानते हैं कि किसी भी चीज का बुरा होना और बहुत ज्यादा बुरा होना अपने अंदर एक रिलेटिविटी भी रखता है, लेकिन हर इंसान अच्छी तरह से इस बात को जानता है कि गुनाह गुनाह में भी फर्क होता है। किसी का माल हड़प कर जाना और रास्ते में थूक देना, हालांकि दोनों ही गुनाह के काम है, लेकिन दोनों के दर्जात में फर्क है। इसी तरह से किसी गुनाह के बड़ा होने में जो है वो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी शरीयत के जरिए से हमारे लिए जो है क्लैरिफिकेशन दे दिया, और ये भी फरमा दिया कि क्या सवायर है। लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब तक तुम इस रविश पे कायम रहोगे कि तुम बड़े बड़े गुनाहों से बचते रहोगे, तो अल्लाह ताला जो है तुम्हारे ऊपर फिर ये रहम फरमाएगा कि तुम्हारी खताओं को, गलतियों को दरगुजर कर देगा। एक बात जो हमें समझनी है और जिसका बार बार हमें अदा करना है वो ये कि अल्लाह ताला हमसे परफेक्शन चाहता भी नहीं है, कमाल हमसे मतलूब भी नहीं है। अल्लाह ताला ने हमारी खलकत में ये जोफ इस तरह से रखा हुआ है, निस्यान इस तरह से रखा हुआ है कि हम बार बार जो है चीजें भूल जाते हैं और जो है खता करने लगते हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इतना रहीम और रहमान है कि वो हमसे परफेक्शन का मुतालबा कर भी नहीं रहा है। वो तो कह रहा है कि देखो बड़े बड़े गुनाहों से बचो, अगर तुमसे कहीं लग्जिश हो जाए, कहीं तुम स्लिप कर जाओ, तो तौबा करो और सच्ची तौबा करो, मेरे पास लौट कर आओ, मैं तुम्हें उसी तरह से जो है कबूल कर लूंगा। और जो कुछ अल्लाह ताला ने तुम में से किसी को दूसरों के मुकाबले में ज्यादा दिया है उसकी तमन्ना ना करो। वला ततमन्नौ मा फद्दलल्लाहु बिही बाज़कुम अला बाज़। अब देखिए, सारी इस दुनिया के सारे झगड़े की जड़ ही ये है कि हम जो है उस चीज की तमन्ना करते हैं जो हमारी दस्तरस में नहीं है, और बहुत सारी मर्तबा जो हमारी दस्तरस में होती हैं वो हमें बड़ी ही मामूली नजर आती हैं। अक्ल जो है हमेशा हमें ये लालच सिखाती है और वो उस पे पड़ाव डालना चाहती है जो उसकी दस्तरस में नहीं होता। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अपने आप को पहले इस बीमारी से जो है दूर करो अपने अंदर की, और इत्मीनान और तमानियत हासिल करना सीखो। क्योंकि जब तक तुम्हारे अंदर इस किस्म की हिरस रहेगी कि तुम ये तमन्ना करोगे कि जो फजल अल्लाह ने दूसरे को दिया है वो लाजमन तुम्हें भी हासिल हो जाए, तो तुम जिंदगी में कभी भी खुश ना रह सकोगे। अब इसके बाद खास तौर पे अल्लाह ताला ने फरमाया कि देखो, जो कुछ मर्दों ने कमाया उसके मुताबिक उनका हिस्सा है, लिर्रिजाली नसीबुम मिम्मा कसबू,
कि नसीब भी अल्लाह ताला वही करेगा जिसका तुम इक्तसाब करोगे, जो तुम अपने हाथों से कमाओगे, और इसी तरह जो कुछ औरतों ने कमाया है उसके मुताबिक उनका हिस्सा है। हाँ, अल्लाह से उसके फजल की दुआ जरूर मांगते रहा करो। अब ये फजल क्या है? एक फजल तो ये हो सकता है कि मैं दुनिया ही की इन भूल भुलैयों में उलझ कर रह जाऊं, मैं जब किसी दूसरे के फजल को देखूं तो ये तमन्ना करने लगूंगी काश मुझे ये फजल अता हो जाए। बाज़ औक़ात इंसान ऐसी चीजों को मांगने में अपना वक्त जाय करता है कि जो अगर मिल भी जाए तो कोई बहुत ज्यादा उसकी उसकी भलाई का सामान नहीं करेंगे। तो हमारे रब ने हमारे लिए ये भी बता दिया है कि फतनाफसिल मुतनाफिसून जो है वो क्या होना चाहिए, वो यानी वो फजल जिसकी हमें तलाश होनी चाहिए, वो फजल जिसके हम मुतलाशी और हरीस हों, वो तो ये हो कि हमें कामयाबी हासिल हो जाए, हमें आखिरत में और डेफिनेटली दुनिया में भी कामयाबी हासिल हो, और ये कि हम जहन्नुम की आग से बचा लिए जाए। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि यकीनन अल्लाह के फजल की दुआ मांगते रहो, लेकिन इत्मीनान रखना सीखो। यकीनन अल्लाह हर चीज का इल्म रखता है, अल्लाह ताला जानता है कि वो कौन सी ऐसी सिफात हैं जो तुम्हारे खल्क में है, तुम्हारे खल्क की सिफात हैं, फिर कौन सी ऐसी चीजें हैं जो अल्लाह ताला ने फितरतन वो तरजीह तुम्हारे अंदर डाल दी है। मर्द के लिए उसकी तरजीहात हैं, औरत के लिए उसकी तरजीहात हैं। अब हमारे कंपटीशन करने का ग्राउंड ये नहीं है कि मैं औरत हूं तो जब तक मैं मर्द ना बन जाऊं मैं जो है वाहवाही नहीं हासिल कर सकूंगी, बल्कि हमारी जो है हमारी कंपटीशन इस बात में होना चाहिए कि वो कौन सी इक्तसाबी सिफात हैं, वो कौन सी सिफात हैं जो मैं कमा सकती हूँ, वो कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो कौन सी खसूसियात हैं जिसको कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में नाजिल फरमाया है, जिसको हासिल करने की जो है मुझे सही और जद्दोजहद करना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हमने उस तरीके के हकदार मुकर्रर कर दिए हैं जो वालदैन और रिश्तेदार छोड़ें। अब रहे वो लोग जिनसे तुम्हारे अहदो पैमा हो तो उन्हें उनका हिस्सा दे दो, यकीनन अल्लाह हर चीज पर निगरान है। अब देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ फरमा रहे हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है मर्द और औरत हर एक को जो है हिस्सा दिया है, और फिर ये कि अगर तुमने किसी से कोई वादा किया हुआ है पहले से तो उसे पूरा करो। अब इसके बाद एक बहुत ही इम्पोर्टेंट आयत नाजिल होती है, ये आयत हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है बिकॉज इस आयत से जो है बहुत सारी अलग अलग हमने गलत फहमियां भी पाली हुई हैं और बहुत सारी खुश फहमियों में भी हम मुब्तला हैं। सो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन गलत फहमियों से भी महफूज और मामून रखे, और इन खुश फहमियों से भी जो अल्लाह ताला हमें बचा कर रखे जो हमने इन इन अल्लाह की आयात के साथ जो है वो मुंसलिक कर रखी हैं। अल्लाह ताला इसका सही सही मफहूम जो है हमें हमें समझा दे और हमारे जहन नशीन करा दे और इस पर अमल करने वाला हमें बना दे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अर्रिजालूना कवामूना अलन्निसा, मर्द औरतों पर कवाम। कवाम कामा से निकला है, ये वही लफ्ज है जिसे हम इकामत सलात में इस्तेमाल करते हैं। कामा का मतलब होता है किसी चीज को खड़ा करना, किसी चीज को दुरुस्त करना, किसी चीज को बिल्कुल सही तौर पर जो है स्टैब्लिश कर देना। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं कि मर्द को अल्लाह ताला ने अवामियत की जिम्मेदारी सौंपी है। अवामियत जितना बड़ा मनसब है उससे बड़ी जिम्मेदारी है, और हम पिछले दो जुज में भी जो है इसको स्टडी करते हुए आए हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर बार जो है मर्द को ये एहसास दिलाया है कि देखो अगर तुम्हें एक दर्जा फजीलत दी है तो किस बात ने तुम्हें एक दर्जा फजीलत दी है। अब इस जुज में भी जो है हम उस दर्जे फजीलत की अलग अलग तफसीरें जो है वो देखेंगे। तो यहाँ पर जो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मर्द कवाम है, तो मर्द जो है इस बात का जिम्मेदार ठहराया जा रहा है कि औरत की किफालत की, उसके नानफके की, उसकी देखभाल की जिम्मेदारी, उस पे पैसे खर्च करने की जिम्मेदारी मर्द के कंधों पर डाली गई है। और अल्लाह ताला ने उसकी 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 हिकमत भी बयान फरमाई। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने उनमें से एक को दूसरे पर फजीलत दी है, फद्दलल्लाहु बाज़हुम अला बाज़। बाज़हुम अला बाज़ की जो है तफसील कुछ यूं है कि
कि कुछ मामले में मर्दों को अल्लाह ताला ने फजीलत दी है और कुछ मामले में अल्लाह ताला ने औरतों को फजीलत दी है। अब जहां तक कवामियत की जिम्मेदारी है तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कवामियत जिम्मेदारी जो है, जो उस मामले में मर्द को फजीलत दी गई है, वो इसका ज्यादा अहल है, इसकी ज्यादा एलिजिबिलिटी रखता है। तो पहली जो है कंडीशन ये गिनवाई कि वो फजीलत की बिना पर अल्लाह ताला ने उसे ये मनसब, ये जिम्मेदारी दी, और दूसरा ये फरमाया और इस बिना पर कि मर्द अपने माल खर्च करते हैं। तो देखिए, पहली बात तो ये कवामियत एब्सोल्यूट नहीं है और ना ही जो है ये कवामियत का शर्त है। अल्लाह ताला ने इस कवामियत की जब जिम्मेदारी गिनवाई तो इसको भी शर्त के साथ महदूद फरमाया है कि एक तो ये कि उस फजीलत की वजह से, वो फजीलत जो औरत की मुदाफियत, जो औरत की हिफाजत के लिए जो है मर्द अपने जिम्मे लेता है, और ये कि वो अपना माल भी खर्च करता है। तो जब उन पे ये जिम्मेदारी डाली, जब उन्हें इस बात का जो है जिम्मेदार ठहराया, तो अब हमें ये बताया जा रहा है खवातीन को कि तुम्हारी जिम्मेदारी क्या होगी। बस जो सोलह औरतें हैं वो कानितात हैं, इतात शुआर होती हैं, हाफिजात लिलगैबी बिमा हफिज अल्लाह, और उन उमूर की निगरानी करने वाली होती हैं जिनकी हिफाजत अल्लाह ने फरमाई है। सो अब ये दो क्वालिटीज जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गिनवा दी कि जब मर्द को जो है तुम्हारा जिम्मेदार, तुम्हारा मुकल्लफ ठहराया, उसको भी शर्त के साथ ही ठहराया, राइट, कि चंद फजीलत की बिना पर और इस बिना पर कि वो तुम पर माल खर्च करते हैं। अब ये हमारी जिम्मेदारी गिनवाई। कानितात, कानितात का मतलब होता है इताअत गुजार। अब देखिए, मर्द और औरत के माबैन ये जो निकाह की का जो मामला है, वो कोई दो इंडिविजुअल के बीच का मामला नहीं है। ये नऊज़ बिल्ला कोई ऐसी शक्ल नहीं है कि अपने एक रोमांटिक अलायंस को हम लेजिटिमाइज करने के लिए निकाह पढ़ लेते हैं, बल्कि निकाह जो है एक इंस्टीट्यूशन है, एक जिम्मेदारी है, जिसमें हम एक दूसरे के चंद हुकूक अपने ऊपर आयत करते हैं। इसी तरह से जो है हम एक दूसरे के साथ अपने ऊपर कुछ फर्ज भी आयत करते हैं, और जब तक ये दोनों फरीक जो है इस मुहाइदे में अपनी अपनी जिम्मेदारियों को, अपने अपने फराइज को अच्छे से अदा करेंगे, दूसरे के हक देंगे, हक तलफी ना करेंगे, उसी वक्त जो है ये इंस्टीट्यूशन अच्छी तरह से जो है वो काम करेगा। तो अल्लाह ने जहाँ यहाँ मर्द की जिम्मेदारी गिनवाई, वहां औरत की भी जिम्मेदारी गिनवाई। कानितात, इताअत गुजार। आ, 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 एक एक बहुत ही खूबसूरत बुक है, हालांकि उसका टाइटल जो है वो बहुत ज्यादा खवातीन को जो है हमको बहुत अच्छा नहीं लगेगा। आ, आ, एक अंग्रेजी ही की किताब लिखी हुई है, जिसमें इस अंग्रेज खातून ने आज से 60 साल पहले किताब लिखी, जिसमें वो बताती हैं कि सबमिशन जो है, एक सबमिसिव वाइफ जो है, और सबमिसिवनेस का मतलब क्या होता है। ऑल राइट, आई डोंट देखे। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं कि अब अगर वल्लाती तखाफुना नुशूज़हुन्ना, अब अगर तुम्हें इस बात का खौफ हो कि एक औरत जो है वो नुशूज पर आमादा है। देखिए, नुशूज ये लफ्ज है जिसे अल्लाह ताला ने और मर्द के साथ दी। अब औरत का नुशूज और मर्द का नुशूज अलग अलग है, इसलिए कि औरत की जिम्मेदारी अलग है और मर्द की जिम्मेदारी अलग है। औरत के हुकूक अलग हैं और मर्द के हुकूक अलग हैं। औरत का नुशूज ये है, औरत का नुशूज का मतलब ये नहीं है कि अगर उसने जो है खाना आपकी मर्जी का नहीं पकाया, या उससे कोई कोताही हो गई है, या कोई बेपरवाही हो गई है, तो ये नुशूज है, या ये कि वो अपनी हर हर एक को जो है अपनी जाती पसंद, नापसंद, शख्सियत और इजहार की जो एक कुदरती ख्वाहिश दी है, तो अगर वो उसका इजहार करती है तो वो ये नुशूज नहीं है, बल्कि नुशूज ये है कि वो कोई ऐसा कदम उठाती नजर आए जिससे मर्द की कवामियत जो है उसको, ये कि वो एक कोई ऐसा कदम उठा रही हो जिससे घर के इस इंस्टीट्यूशन में बदअमनी फैल जाए और जो है वो मुअत्तल होने लगे, तो उसे जो है नुशूज करार दिया जाएगा। और इसे हमारे जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने नुशूज को इस तरह से भी डिस्क्राइब किया कि अगर वो कोई बदचलनी जैसा कोई काम करें, ऐसा कोई काम करें कि जो निकाह के
एहसान से, जो जो अल्लाह ताला ने एक पाबंदी आयत की है निकाह के हिस्न में, हमें जो एक फोर्ट्रेस की तरह दिया है, उससे जो है बदचलनी की मुर्तकिब हों, तब जो है क्या किया जाए। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर एक औरत इस नशूस की मुर्तकिब होती है, तो सबसे पहले तुम ये करो कि उसे समझाओ। हो सकता है तुम्हारे समझाने से, तुम्हारे बातचीत करने से जो है ये मामला सुलझ जाए। अगर ये भी ना हो तो वाहजुर ना फिल मदाजी, यानी अब जो है तुम उनसे एक डिस्टेंस अख्तियार करो। तो वो वक्त जो ताल्लुक जनो शौ का है, जिसमें दोनों एक दूसरे को अपनी चाह मोहब्बत का इजहार करते हैं, उसमें उनसे अलग रहो ताकि तुम अपनी नाराजगी का इजहार कर सको। अब अगर इससे भी काम ना हो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ लफ्ज फरमाया है, वो वद रिबू हुन्ना। वद रिबू हुन्ना जो है, ये जिस तरह के कुरान के बहुत सारे वर्ड्स हैं, उनमें से एक वर्ड ये भी है कि इसकी बहुत सारे जो है वो मानी अखज किए जा सकते हैं। दरबा का एक मतलब मारना भी है। बहुत सारे मुफस्सरीन ने दरबा से जो है मारना ही जो है मुराद लिया है, कि अब अगर वो समझाने के बावजूद, तुम्हारी नाइल्तफाती के बावजूद जो है इस बदचलनी से जो है ना पलटे हैं, तो फिर तुम क्या करो, उनके साथ जो है उनको जद फूक करो। लेकिन जरब जो है इसका सिर्फ यही एक मानी नहीं है, इसकी तावीन जो है हमारे स्कॉलर्स ये करते हैं कि जिस तरह से एक एक शफीक बाप अपनी औलाद को जो है दुरुस्त करने के लिए बाज़ औक़ात जो है उसको मारता है या उसके साथ सख्ती अख्तियार करता है, तो वो कोई दुश्मनी के पहलू से नहीं होता, वो इसलिए होता है कि वो औलाद को जो है राह रास्त पर लाना चाहता है। तो इस शफकत के पहलू से जो है ये दरबहुन्ना की जो है इजाजत दी गई है, ताकि अगर वो तुम्हारी मुती हो जाए तो खामखा उन पर दस्त दराजी के लिए बहाने तलाश ना करो। अब कोई अगर इससे ये लाइसेंस ले और कोई इससे जो है ये परमिशन हासिल करना चाहे कि अल्लाह ताला ने मर्द को जो है खुली परमिशन दे दी है कि वो औरत पे जब चाहे हाथ उठाए मारे, क्योंकि तो कुरान में लिखा है ना वद्रिबुहुन्ना, कि उन्हें मारो उन्हें पीटो, तो ये एक बहुत बड़ी अल्लाह की किताब के साथ जो है एक बहुत बड़ी गुमराही मंसूब करना है। अल्लाह की किताब के साथ खिलवाड़ है ये। अल्लाह ताला ने ये इस लफ्ज को जो वारिद फरमाया है, तो ये एक खास शक्ल में, एक खास सूरत में, एक खास शर्त के साथ जो है वो लगाया है। इसकी खुले आम जो है छूट नहीं दी गई है मर्द को कि वो जो है अपनी बीवी की पिटाई करने लगे। यकीन रखो, यानी इसके बाद भी, जबकि वो औरत बदचलनी की मुर्तकिब हो चुकी है, और जो है उसके बाद अगर वो इस्लाह पर आ जाए तो भी तुम उस पर दस्तराजी नहीं कर सकते। पूजा ये कि तुम्हें अपनी बीवियों को इसलिए उन पर दस्तराजी करो, ये नाउजुबिल्ला कुरान करीम से दलील ले। यकीन रखो ऊपर अल्लाह मौजूद है जो बड़ा और बालातर है। और अगर तुम लोगों को कहीं मियाँ और बीवी के ताल्लुकात बिगड़ जाने का अंदेशा हो, यानी अब अगर तुम्हें ये लग रहा हो कि इन सारी चीजों के बावजूद भी जो है इनके मामलात सही नहीं हो रहे हैं, तो क्या करो, एक हकम मर्द के रिश्तेदारों में से और एक औरत के रिश्तेदारों में से मुकर्रर करो। वो दोनों इस्लाह करना चाहेंगे तो अल्लाह उनके दरमियान मुआफ़त की सूरत निकाल देगा। अल्लाह सब कुछ जानता और बाखबर है। और तुम सब अल्लाह बंदगी करो, उसके साथ किसी को शरीक ना बनाओ। अब देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है, चूंकि ये इस्लाह माशरे और एक एक सोलह माशरे की तामीर के सिलसिले की आयात है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन गाहे बगाहे जो हमें याद दिला रहे हैं कि हम तो अल्लाह के अब्द हैं, तो हमारे ऊपर अल्लाह के भी कुछ कायद होते हैं, और अल्लाह का बंदा होने की वजह से उसके बंदों के भी कुछ हकूक हम पर आयद होते हैं। अल्लाह का हक क्या है कि हम उसी की बंदगी करें, उसके साथ किसी को शरीक ना करें। और फिर ये कि एहसान जो जो अल्लाह के जो इबाद हैं उनके साथ जो हक है वो क्या है कि हम उनके साथ एहसान और इंफाक का मामला करें। अल्लाह ताला फरमाता है कि माँ बाप के साथ नेक बर्ताव करो, हुस्न सुलूक का हमें जो हुक्म दिया है, कराबतदारों और यतीमों और मिस्कीनों के साथ हुस्न सुलूक से पेश आओ, और पड़ोसी रिश्तेदार से, यानी अगर पड़ोसी भी है और रिश्तेदार भी है तो उसका डबल हक है, और अजनबी हमसाए से, पड़ोसी है लेकिन रिश्तेदार नहीं है तो डेफिनेटली उसका मामला है लेकिन उसका भी हक है।
पहलू के साथी और मुसाफिर से, साहिब दिल जम भी वबन सबील, यानी वो लोग जो सफर के वक्त कुछ थोड़ी देर के लिए आप साथ आ जाए, उनका भी हक अल्लाह ने जो हमारे दीन में मुकर्रर कर दिया है। तो बताइए, वो दीन जो इतना लिहाज रखता है लोगों का, लोगों के बीच के मामलात का, लोगों के माबेन आमाल का, वहाँ हम कैसे ये ताबीरात ला सकते हैं कि मुझ पर जो है इन लोगों की साथ सिला रहमी करने की या इनके हकूक जो है पूरा करने की कोई जिम्मेदारी आयद नहीं होती। और पड़ोसी रिश्तेदार से और अजनबी हमसाए से, पहलू के साथी और मुसाफिर से और लौंडी गुलाम से जो तुम्हारे कब्जे में हो, एहसान का मामला रखो। यकीन जानो, अल्लाह किसी ऐसे शख्स को पसंद नहीं करता जो अपने पिंदार में मगरूर हो और अपनी बड़ाई पर फख्र करे। तो देखिए, ये मुख्ताल और फखूर, ये दो बीमारियां हैं जो इंसान को जो है राह रास से जो हटा देती हैं। और ऐसे लोग भी अल्लाह को पसंद नहीं है जो कंजूसी करते हैं और दूसरों को भी कंजूसी की हिदायत करते हैं, और जो कुछ अल्लाह ने अपने फजल से उन्हें दिया है उसे छुपाते हैं। ऐसे काफिर नेमत लोगों के लिए हमने रुसवा को निजाम मुहैया कर रखा है, और वो लोग भी अल्लाह को नापसंद हैं जो अपने माल महज लोगों को दिखाने के लिए खर्च करते हैं और दर हकीकत ना अल्लाह पर ईमान रखते हैं और ना रोजे आखिर पर। सच ये है कि शैतान जिसका रफीक हुआ उसे बहुत ही बुरी रफाकत मयसर आई। आखिर उन लोगों पर क्या आफत आ जाती अगर ये अल्लाह और रोजे आखिर पर ईमान रखते और जो कुछ अल्लाह ने दिया है इसमें से खर्च करते। अगर ये ऐसा करते तो अल्लाह से इनकी नेकी का हाल छुपा ना रह जाता। अल्लाह किसी पर जरा बराबर भी जुल्म नहीं करता। अगर कोई एक नेकी करे तो अल्लाह उसे दो चंद करता है और फिर अपनी तरफ से बड़ा अज्र अता फरमाता है। फिर सोचो कि उस वक्त ये क्या करेंगे जब हम हर उम्मत में से एक गवाह लाएंगे और इन लोगों पर यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह की हैसियत से खड़ा करेंगे। तो हमें एक रिवायत मिलती है जिसमें एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्ने मसूद रदी अल्लाह अन्हु से जो है कहा कि मुझे कुरान पढ़ के सुनाए। तो जब उन्होंने कुरान पढ़ के सुनाया और ये आयत पढ़ी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रिक्कत तारी हो गई। इसका मतलब ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सारे मनसूबों को, अपनी सारी जिम्मेदारियों को कितनी सीरियसली जो है वो लेते थे। उस वक्त सब वो लोग जिन्होंने रसूल की बात ना मानी और उसकी नाफरमानी करते रहे, काश जमीन फट जाए और वो उसमें समा जाए, वहां ये अपनी कोई बात अल्लाह से ना छुपा सकेंगे। अब इसके बाद अल्लाह जो है सलात के ताल्लुक से तुम जारी फरमा रहे हैं कि ऐ लोगों, जब ईमान लाए हो, जब तुम नशे की हालत में हो तो नमाज के करीब ना जाओ। नमाज उस वक्त पढ़नी चाहिए जब तुम जानो कि क्या कह रहे हो। और हम सबका अक्सर इसका हाल ये है कि हम ये जानते ही नहीं है जो हम क्या कह रहे हैं। तो गर्ज ये कि कम अज कम हम इतनी कोशिश जरूर करें कि हम नमाज में कुरान करीम का जितना हिस्सा पढ़ते हैं कम अज कम उसके मानी से अपने आप को जो है मानूस कर लें। वो हिस्सा जो लाजमन हम पढ़ते हैं नमाज में, कम अज कम उससे जो है उतनी हमें वाकफियत हो इंशाल्लाह। और इसी तरह जनाबत की हालत में भी नमाज के करीब ना, जब तक कि गुस्ल ना कर लो, इल्ला ये कि रास्ते से गुजरते हो। और अगर कभी ऐसा हो कि तुम बीमार हो या सफर में हो या तुम में से कोई शख्स रफ़े हाजत करके आए या तुमने औरतों से लम्स किया हो और फिर पानी ना मिले तो पाक मिट्टी से काम लो और इससे अपने चेहरों और हाथों पर मसाह कर लो। बेशक अल्लाह नरमी से काम लेने वाला और बख्शिश फरमाने वाला है। तो ये तयम्मुम का हुक्म है जिसमें हमें मिट्टी या किसी भी इस तरह की धूल जो है उस पे हम हाथ रखें और फिर अपने हाथों को झटक के अपने चेहरे और हाथों पर फेर लें। तो ये तयम्मुम किस मसाफ करता है? दरअसल ये तयम्मुम हमारे हमारे तहत शऊर में, हमारे सबकॉन्शियस में इस बात को अलाइव रखता है कि आज जो है मैं अनेबल हूँ बीमारी की वजह से, सफर की वजह से, नॉन अवेलेबिलिटी या पानी की कमी की वजह से उस तरह से वजू करने और गुसल करने से, तो मैं तयम्मुम करके जो है स्पिरिट को अलाइव रखना चाहती हूँ। इंशाल्लाह जब मुझे मौका मिलेगा तो मैं अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक उसे भी अदा करूंगी। तुमने उन लोगों को भी देखा जिन्हें किताब के इल्म का कुछ हिस्सा दिया गया है
वो खुद जलालत के खरीदार हुए हैं और चाहते हैं कि तुम भी राह गुम कर दो। अब देखिए यहाँ से मुसलसल कुछ 12 आयतें ऐसी हैं जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें बताया है कि ये सारी जब इस्लाहात नाफिज हुई, जो अल्लाह ताला ने हमें ये कवानीन दिए, तो एक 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 मुखालफीन का तूफान खड़ा हो गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी उन्होंने जो है बहुत सारे ऐसे ऐसी इतराजात शुरू कर दिए जिससे जो है मुसलमानों के दिल में भी जो है कोई गिरह पड़ जाए। अब अल्लाह ताला साथ ही साथ हमें ये भी बता रहा है कि देखो तुम्हें हम एक अजीम जिम्मेदारी पर मामूर कर रहे हैं और इसके लिए जरूरी है कि तुम अल्लाह ताला की आयात का, उसके अहकामात का जो है भरपूर ख्याल रखो। अल्लाह तुम्हारे दुश्मन जानता है और तुम्हारी हिमायत व मददगारी के लिए अल्लाह ही काफी है। जो लोग यहूदी बन गए हैं उनमें कुछ लोग हैं जो अल्फाज को उनके महल से फेर देते हैं और दीन हक के खिलाफ नेशदनी करने के लिए अपनी जबानों को तोड़ मरोड़ कर कहते हैं समाइना व आसैना और इसमा गैर मुस्माइन व राइना। हालांकि अगर वो कहते समाना व ताना और इसमा व अंजुरना तो ये उन्हीं के लिए बेहतर था और ज्यादा रास्तबाजी का तरीका था, मगर इन पर तो उनकी बातिल परस्ती की बदौलत अल्लाह की फटकार पड़ी हुई है, इसलिए वो कम ही ईमान लाते हैं। तो फर्ज ये कि जिस तरह से ये खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी किया करते थे, जबानों को तोड़ मरोड़ कर लफ्जों को जो है एक अलग मानी पहनाकर अल्लाह ताला ने उस पर भी जो उनकी गिरफ्त फरमाई है और ने बताया है कि तुम क्या समझते हो अल्लाह नोटिस नहीं ले रहा है, अल्लाह और उसका रसूल इससे वाकिफ नहीं है? नहीं, वो इससे बखूबी वाकिफ है। ऐ वो लोगों जिन्हें किताब दी गई थी, मान लो उस किताब को जो हमने अब नाजिल की है और जो उस किताब की तायीद और तस्दीक करती है जो तुम्हारे पास पहले से मौजूद थी, इस पर ईमान ले आओ कबल इसके कि हम चेहरे बिगाड़ कर पीछे फेर दें या उनको इसी तरह लानत जदा कर दें जिस तरह सब्त वालों के साथ हमने किया था। याद रखो कि अल्लाह का हुक्म नाफिज हो कर रहता है। ये सब्त वालों ने जो कानून तोड़ा था और अल्लाह ने उनके साथ जो मामला किया था, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जिस तरह से तुम मुंह बना बना कर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तेहजा करना चाहते हो, अल्लाह ताला तुम्हारे ये मुंह ही बिगाड़ देगा। अल्लाह बस शिर्क ही को माफ नहीं करता, इसके मां सिवा दूसरे जिस कदर गुनाह है वो जिसके लिए चाहता है माफ कर देता है। अब देखिए शिर्क जो है वो क्या है? शिर्क यह है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत से मुंह मोड़ देना। ये भी एक अमली शिर्क है, राइट? एक एतकादी शिर्क है कि अल्लाह के साथ किसी और को भी जो है खुदा मानना। अमली शिर्क ये है कि अल्लाह और अल्लाह का रसूल जो है जो जो पैगामात और जो अहकामात और जो फरामीन लेकर आए हैं उन पर अमल ना करना। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हम जो है बस इसी को माफ नहीं करते, उसके सिवा जितने दूसरे गुनाह है वो जिसके लिए चाहेंगे माफ करेंगे, यानी गारंटी नहीं दी है कि फरमाया है कि हाँ। अब देखिए शिर्क एक ऐसा गुनाह है जो हमारी जड़ों और हमारी बुनियादों को खोखला कर देता है। उसके अलावा अब जहां तक इंसान की तौहीद महफूज रहे और उसे कोई खता या जो है कोई गुनाह हो जाए तो फिर भी जो है उसके पलट आने का और उसके राह रास्त पर आ जाने का बिल्कुल जो है एहतमाल रहता है। लेकिन एक इंसान जो है शिर्क में अगर मुब्तला हो जाए, अल्लाह ताला की तौहीद से इनहराफ कर ले, फिर चाहे वो कितने बड़े बड़े नेकी के काम करे उनका जो है वो सब बेवजन हो जाती है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह के साथ जिसने किसी और को शरीक ठहराया उसने तो बहुत ही बुरा बड़ा झूठ तसनीफ किया और बड़े सख्त गुनाह की बात की। तुमने उन लोगों को भी देखा जो बहुत अपनी पाकीजगी नफ्स का दम भरते हैं, हालांकि पाकीजगी तो अल्लाह ही जिसे चाहता है अता करता है, इन पर जरा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाता। अब देखिए यहूद जो है जब अल्लाह ताला ने तयम्मुम के और ये सारी हमें रुख्सतें दी तो उन्होंने बहुत जो है तूफान उठाया कि ये कैसे नबी हैं, ये तो कहते हैं कि बगैर गुस्ल किए भी जो इंसान पाक हो जाएगा और ये रुख्सतें हैं, ये अल्लाह के नबी हैं भी या नहीं? तो अल्लाह ताला जो है उनसे कह रहा है कि तुम बहुत पाकीज़गी का अपने दम भरते हो ना, देखो तो सही ये अल्लाह पर भी झूठे इफ्तरा गढ़ने से नहीं झुकते और इनके सरीहन गुनहगार होने के लिए यही एक गुनाह काफी है।
क्या तुमने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें किताब के इल्म में से कुछ हिस्सा दिया गया है, और उनका हाल ये है कि जिप्त और ताहूत को मानते हैं। जिप्त यानी जिप्त कहते हैं, यानी अल्लाह की किताब दी हुई है, जब इंसान अल्लाह की किताब से मुंह मोड़कर जो है वो अपनी सारी तवज्जो किसमें कर ले, सहर, जादू, सिफली अमल और इन सारी चीजों में जो है उसकी सारी तवज्जो हो। और ताहूत, ताहूत की भी हमने डेफिनेशन देखी, और काफिरों के मुतालिक कहते हैं कि ईमान लाने वालों से तो यही ज्यादा सही रास्ते पर है, यानी ये अपनी गुमराही में इतने ज्यादा आगे निकल गए कि वो कहने लगे कि नहीं नहीं ठीक है, इससे अच्छे तो ये मुशरिक है, यू नो, मक्का के पहले ईमान के मुकाबले में। ऐसे ही लोग हैं जिन पर अल्लाह ने लानत की है, और जिस पर अल्लाह लानत कर दे फिर तुम उसका कोई मददगार नहीं पाओगे। क्या हुकूमत में उनका कोई हिस्सा है? अगर ऐसा होता तो ये दूसरों को एक फूटी कौड़ी तक ना देते। तो देखिए, इनकी हसद जो थी ये इसलिए थी कि इसराइल से ये नबुवत अब बनी इस्माइल को दे दी गई थी। फिर क्या दूसरों से इसलिए हसद करते हैं कि अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से नवाज दिया? अगर ये बात है तो उन्हें मालूम कि हमने तो इब्राहिम की औलाद को किताब और हिकमत अता की और मुल्क अजीम बख्श दिया। अब देखिए, अल्लाह ताला हमें याद दिला रहे हैं कि इस्माइल भी तो बहरहाल इब्राहिम ही की औलाद में से है, और फिर यहाँ पे अल्लाह ताला ने किताब और हिकमत जो है वो गिनवाई। इसमें ये इशारा है कि जब तुम किताब और हिकमत पे मजबूती से जम जाओगे तो अल्लाह तुम्हें मुल्कन अजीम भी अता करेगा। फिर इनमें से कोई इस पर ईमान लाया और कोई इससे मुंह मोड़ गया, और मुंह मोड़ने वालों के लिए तो बस जहन्नम की भड़कती हुई आग ही काफी है। जिन लोगों ने हमारी आयात को मानने से इनकार कर दिया है उन्हें बिलयकीन हम आग में झोंकेंगे, और जब उनके बदन की खाल गल जाएगी तो उसकी जगह दूसरी खाल पैदा कर देंगे ताकि वो खूब अजाब का मजा चखें। अल्लाह बड़ी कुदरत रखता है और अपने फैसलों को में लाने की हिकमत खूब जानता है। और जिन लोगों ने हमारी आयात को मान लिया और नेक अमल किए उन्हें ऐसे बागों में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, जहां वो हमेशा रहेंगे और उनको पाकीज़ा बीवियां मिलेंगी और उन्हें हम घनी छांव में रखेंगे। अब देखिए, अल्लाह ताला ने जो है हमें वो सारी आयात, यू नो, कुछ अहकाम दिए, फिर चंद आयतें आई जिसमें अल्लाह ताला ने हमें खबरदार किया, यहूद और मुनाफिकीन को खास तौर पर जो है एड्रेस करके फरमाया, यू नो, कि तुम हसद में जो है गिरफ्तार हो, इसलिए तुम इस नबी की मुखालफत कर रहे हो। अब एक मरतबा फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें याद दहानी करवा रहा है कि देखो, तुम्हें ये अमानत दी जा रही है। मुसलमानों, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानतें अहले अमानत के सुपुर्द करो। अब अमानत जो है यहाँ एक बहुत वाइड सेंस में यूज हुआ है, यही लफ्ज अमानत का सूरतुल अहजाब में भी इस्तेमाल होगा जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने ये अमानत आसमानों और जमीन के सुपुर्द की। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अमानतें अहले अमानत के सुपुर्द करो, और जब लोगों के दरमियान फैसला करो तो अदल के साथ। तो गर्ज ये कि इस्लाम जो माशरा, जो हुकूमत कायम करेगा, उसकी असास जो है वो अदल और रास्ती होगी। यहाँ पर जो है ना किसी के साथ ज्यादती की जाएगी, ना किसी की हक तलफी की जाएगी, और ना ही किसी पर जुल्म किया जाएगा। अल्लाह तुमको निहायत इमदाद करता है, और यकीनन अल्लाह सब कुछ सुनता और देखता है। ऐ लोगों, जो ईमान लाए हो, इताअत करो अल्लाह की और इताअत करो रसूल की और उन लोगों की जो तुम में से साहिबे अम्र हो। अब देखिए, हमें इस पूरे नज्म को, इस पूरे सिस्टम को कायम करने के लिए जिन हिदायात की जरूरत है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ गिनवा रहे हैं कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत तो गैर मशरूत है, पर उसके साथ फरमाया वो उलिल अम्र, यानी जो तुम में से उलिल अम्र। अब ये उलिल अम्र कौन है? ये उलिल अम्र जो है साहब इक्तदार हो सकते हैं, खलीफा, बादशाह, या जिस तरह से भी हुकूमत हो, साहबे इक्तदार लोग, या फिर ये साहबे इल्म लोग भी हो सकते हैं, साहबे इल्म और बसीरत लोग, जो अगर, यू नो, फाइन तनाजा तुम फी शई इन, और अगर मामले में तुम तनाजे का शिकार हो जाओ, तनाजा है नहीं,
तुम्हारी राय में इख्तलाफ हो जाए, तुम में से किसी को लगने लगे ये दुरुस्त है, किसी को लगने लगे नहीं ये दुरुस्त है, तो तुम किसकी जानिब से लौटाओ? इसे अल्लाह अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करो और उलिल अम्र, और उसे अल्लाह और उसके रसूल की तरफ फेर दो। अब ये कि अगर तनाजा हो जाए तो ये देखने की कोशिश करो कि इस मामले में अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हुक्म था, अल्लाह के रसूल सल्लम की क्या प्रैक्टिस थी। अगर तुम वाकई अल्लाह और रोज़ आखिर पर ईमान रखते हो, यही एक सही तरीक़ेकार है। ये ज़ालिका खैरु व अहसनु तावीला, और तावील के लिए भी जो है ये सबसे बेहतरीन है। बिकॉज़ देखिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत जो है वो तो हमें कुरान और नबी अकरम सल्लम की सुन्नतों से मिल जाएगी, लेकिन हालात जो है वो बदलते रहते हैं। तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें तालीमात दी हैं उनसे जो है हम क्या इस्तेमाल करेंगे और किस तरह से जो है उसकी तावील करके जो है हम आ, आ, सही नतीजा खस करेंगे। ऐ नबी, तुमने देखा नहीं उन लोगों को जो दावा तो करते हैं कि हम ईमान लाए हैं, उस किताब तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है और उन किताबों पर जो तुमसे पहले नाजिल की गई थी, मगर चाहते ये हैं कि अपने मामलात का फैसला कराने के लिए तागूत की तरफ रुजू करें, हालांकि उन्हें तागूत से कुफ्र करने का हुक्म दिया गया था। शैतान उन्हें भटका कर राह रास्त से बहुत दूर ले जाना चाहता है। अभी इन लोगों की जो है अलग अलग गुमराही और मुनाफिकीन की और रेशा दवानियां जो अल्लाह ताला यहाँ जाहिर फरमा रहा है कि वो दम करते थे कि हाँ हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान लाए, लेकिन इनकी रविश ऐसी थी, इनका अमल ऐसा था कि वो जो है अपने मामलात का फैसला करने के लिए अल्लाह के रसूल की तरफ नहीं आते बल्कि बल्कि दूसरों के पास जाते थे। और जब उनसे कहा जाता है कि आओ उस चीज की तरफ जो अल्लाह ने नाजिल की है और आओ रसूल की तरफ, मुनाफिकों को तुम देखते हो ये तुम्हारी तरफ आने से कतराते हैं। फिर उस वक्त क्या होता है जब उनके अपने हाथों की लाई हुई मुसीबत उन पर आ पड़ती है? यानी पहले तो कतराते हैं, लेकिन जब देखते हैं कि अरे जो जिस फैसले को इख्तियार करने का उन्होंने फैसला किया या जिसको उन्होंने सिलेक्ट किया उसकी वजह से उनके ऊपर मुसीबत आ गई है, तो उस वक्त जो है ये तुम्हारे पास कसमें खाते हुए आते हैं और कहते हैं कि खुदा की कसम हम तो सिर्फ भलाई चाहते थे, हमारी नीयत तो ये थी कि फरीकैन में किसी तरह मुवाफ़क़त हो जाए। अल्लाह जानता है जो कुछ उनके दिलों में है, उनसे तआरुज़ मत करो, उन्हें समझाओ और ऐसी नसीहत करो जो उनके दिल में उतर जाए। तो देखो ऐसा भी कर रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उनके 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 साथ बिल्कुल ही जो एकदम दुरुस्तगी का मामला हम रखें। बावजूद इसके अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दे रहे हैं कि उन्हें नसीहत किया जाए, उन्हें बताओ कि हमने जो रसूल भी भेजा है इसलिए भेजा है कि इसमें खुदावंदी की बिना पर उसकी इताअत की जाए। यानी रसूल, किसी को रसूल मानना या ये कहना मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ये एक आम बात नहीं है। ये कहना का मतलब ये है कि मैंने अपने आप को जो है वाजिबुल इताअत कर लिया। बिकॉज अगर मैं किसी को रसूल मान रही हूँ तो इसका मतलब ये है कि वो रसूल जो भी फरमा रहे हैं अपनी मर्जी से नहीं बल्कि अल्लाह की मर्जी से फरमा रहे हैं। तो अब अगर मुझे अल्लाह की इताअत कर अगर मैं अल्लाह की इताअत करना चाहती हूँ तो मुझे रसूल की इताअत करनी होगी। अगर उन्होंने ये तरीका इख्तियार किया होता कि जब ये अपने नफ्स पर जुल्म कर बैठे थे तो तुम्हारे पास आ जाते और अल्लाह से माफी मांगते और रसूल भी उनके लिए माफी की दरख्वास्त करता, तो यकीनन अल्लाह को बख्शने वाला और रहम करने वाला पाता। यानी इनकी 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 आ, आ, बचने की एक सूरत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो यहाँ बताई, लेकिन ये इस पर भी जो है कान नहीं थे। तुम्हारे रब की कसम ये कभी मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि अपने बाहमी इख्तलाफात में ये तुमको फैसला करने वाला ना मान ले। यानी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला है जब तक उसे ना मान ले, फिर जो कुछ फैसला तुम करो उस पर अपने दिलों में भी कोई तंगी महसूस ना करे। अब यानी ये सिर्फ जाहिरी कबूल कर लेना नहीं है बल्कि मेरे दिल में भी ये तंगी ना हो। अब ये कैसे मुमकिन है कि दिल में भी तंगी ना हो? बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हम एक फर्ज समझ के एक जिम्मेदारी समझ कर जो है वो अदा करते हैं,
और हो सकता है कि उसके ताल्लुक से अभी हमारे दिलों में जो है उतनी फराखी नहीं हो। तो देखिए, ये फराखी और ये जो जो दिल का खुलना है ना, ये इसके लिए जो है जद्दोजहद करनी पड़ती है, इसके लिए अपने आप को ट्रेन करना पड़ता है, इसके लिए मुझे जानना पड़ेगा कि अल्लाह कितना रहमान और रहीम है, उसके फैसले कितने हिकमत पर मबनी है। उसने अगर ये लेजिस्लेशन दी है तो मुझ पर जो बोझ डालने के लिए या मुझे तकलीफ में मुबतला करने के लिए नहीं डाली है, बल्कि उसने अपनी अपनी गफारियत, अपनी रहमानियत और अपनी रहीमियत की सिफत के सबब जो है ये मामला जो है मेरे लिए मुकर्रर किया है। अगर मैं इस पर अमल करूँ, चाहे वो मुझे अब थोड़ा भारी भी लग रहा है, उस पर अमल करने पर जो है मुझे ज्यादा कुव्वत भी लग रही है और जो है मुझे तकलीफ भी उठानी पड़ रही है, लेकिन इसी में मेरी फलाह है, इसी में मेरी कामयाबी है, क्योंकि मैं नहीं जानती और अल्लाह जानता है। तो तंगी ना महसूस करें, ये उसी वक्त मुमकिन है जब हम इनकी हिकमतें जानेंगे, पढ़ेंगे, इनके इसरार से जो भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वाकिफ फरमाया है उससे वाकफियत हासिल करेंगे, बल्कि सरे तस्लीम कर लें। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहा है युसल्लिमु तस्लीमा, यानी बिल्कुल आमादगी के साथ इसे कबूल करें। यही वजह है कि हमें स्कॉलर्स ने बताया है कि जब भी जो है हमें किसी भी चीज का जो हुक्म दिया गया है, तो इल्म हासिल करने के लिए भी जो है जो पहली शर्त ये है कि हुक्म के मामले ये में ये है, अम्र के मामले में, कि सबसे पहले उसका इल्म हासिल करो, फिर ये कि उससे तुम्हें मोहब्बत हो। ये हुब होना भी जो है सिर्फ लेजिस्लेशन का जान लेना काफी नहीं है, बल्कि अपने दिलों में जो है उसके उसके लिए फराखी आ जाना, ये भी जो है हमारी एक जिम्मेदारी है। अगर हमने उन्हें हुक्म दिया होता कि अपने आप को हलाक कर दो या अपने घरों से निकल जाओ, तो इनमें से कम ही आदमी इस पर अमल करते। हालांकि जो नसीहत इन्हें की जाती है, अगर ये इस पर अमल करते तो ये इनके लिए ज्यादा बेहतरी और ज्यादा साबित कदमी का मौजब होता। अब देखिए कितने सारे खैर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है यहाँ पे गिनवा दिए कि उनके लिए खैर होता, अशद्द तस्बीतन, यानी उनको सबात इससे मिलता, और ये कि हम उन्हें, और जब वो ऐसा करते तो हम उन्हें अपनी तरफ से बहुत बड़ा अजर देते, और हदईनाहुम सिरातम मुस्तकीमा, और सिरातम मुस्तकीम की तरफ उनकी रहनुमाई भी फरमाते। तो ये सब कब होता? जब हम जो है अल्लाह के रसूल की इताअत को कबूल करें बगैर किसी दिल की तंगी के, और इस जज्बे के साथ युसल्लिमु तस्लीमा। अल्लाह ताला हमारे लिए अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल पैरा होना, उसकी फरमा बरदारी करना एक बहुत ही जॉयस अमल हमें हमारे लिए अल्लाह ताला बना दे, एक बहुत ही फरहत बख्श अमल अल्लाह ताला जो है वो हमारे लिए बना दे। और इसी तरह अल्लाह ताला की नाफरमानी से अल्लाह ताला हमें हमारे अंदर जो है वो किराहत पैदा कर दे, हमें नफरत हो अल्लाह ताला की नाफरमानी करने से। जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा वो उन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया। देखिए हम दिन में कितनी ही बार, कम से कम 17 बार अल्लाह से कहते हैं अनमत अलैहिम, अल्लाह मुझे ऐसे लोगों की राह पे चला जिन पे तूने इनाम किया। अब ये कौन है वो लोग जिन पे अल्लाह ने इनाम किया, तो उसकी तफसील बताई, यानी अम्बिया और सिद्दीकीन और शुहदा और सालेहीन, ये इन चार कैटेगरीज को गिनाया जो इनाम के मुस्तहिक हैं। कैसे अच्छे हैं ये रफीक जो किसी को मैसर आए, ये हकीकी फजल है जो अल्लाह की तरफ से मिलता है, और हकीकत जानने के लिए बस अल्लाह ही का इल्म काफी है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अब देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है एक एक अल्लाह ताला हमें ये किस तरीके लेजिस्लेशन दे रहा है सूरह निसा की, ये सारी लेजिस्लेशन, ये अहकाम एक सॉले एक जस्ट माशरे की तामीर और तासीस के लिए हैं। तो जहाँ ये सारे अहकाम भी है जो हमारे आयली और हमारे खानगी मामला से ताल्लुक रखते हैं, अब साथ ही साथ हमें जिहाद और जंग का भी हुक्म दिया जा रहा है। कह लोगो जो ईमान लाए हो, मुकाबले के लिए हर वक्त तैयार रहो, फिर जैसा मौका हो अलग अलग दस्तों की शक्ल में निकलो,
या इकट्ठे होकर, आई मीन बोथ आर परमिसिबल। हाँ, तुम में कोई ऐसा आदमी भी है जो लड़ाई से जी चुराता है। अगर तुम पर कोई मुसीबत आए तो कहता है, अल्लाह ने मुझ पर बड़ा फजल किया कि मैं लोगों के साथ ना गया। और राइट, तो उसके तो जी चुराता है, यानी उसकी नीयत नहीं है, वो बस चाहता है किसी तरह से बच जाए। और अगर शिकस्त होती है या तकलीफ पहुंचती है तो उस पर खुश भी होता है और उसे अल्लाह का फजल करार देता है, नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। और अगर अल्लाह की तरफ से तुम पर फजल हो तो कहता है कि गोया तुम्हारे उसके दरमियान मोहब्बत का तो कोई ताल्लुक था ही नहीं, कि काश मैं भी इनके साथ होता तो बड़ा काम बन जाता। ऐसे लोगों को मालूम हो कि अल्लाह की राह में लड़ना चाहिए उन लोगों को जो आखिरत के बदले दुनिया की जिंदगी को फरोख्त कर दें। तो ये अल्लाह की राह में लड़ना किसी माली गनीमत के लिए, किसी शुजात के तमगे के लिए नहीं है, और इसके लिए इंसान बहुत ज्यादा कर भी नहीं सकता, एक हद तक ही कर सकेगा। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इसका मकसद क्या होना चाहिए, कि अल्लाह ताला के वो ये समझे कि उन्होंने दुनिया की जिंदगी को जो है बेच दिया है। फिर जो अल्लाह की राह में लड़ेगा और मारा जाएगा या गालिब रहेगा, उसे जरूर हम अजर अजीम अता करेंगे। आखिर क्या वजह है कि तुम अल्लाह की राह में उन बेबस मर्दों, औरतों और बच्चों की खातिर ना लड़ो जो कमजोर पाकर दबा लिए गए हैं और फरियाद कर रहे हैं कि खुदाया हमको इस बस्ती से निकाल जिसके बाशिंदे जालिम हैं, और अपनी तरफ से हमारा कोई हामी व मददगार पैदा कर। तो जिन लोगों ने ईमान का रास्ता अख्तियार किया है वो अल्लाह की राह में लड़ते हैं, और जिन्होंने कुफर का रास्ता अख्तियार किया है वो तागूत की राह में लड़ते हैं। बस शैतान के साथियों से लड़ो और यकीन जानो कि शैतान की चालें हकीकत में नहायत कमजोर है। तुमने उन लोगों को भी देखा जिनसे कहा गया था कि अपने हाथ रोके रखो और नमाज कायम करो और जकात दो? यानी देखिए, ये लोगों की निशानियां बताई हैं कि जब तक हुक्म नहीं आया था तब तो बड़े बुलंद बांग दावे करते थे, जब अल्लाह ताला उनसे कहता था कि हाथ बांधे रखो, अपने आप को नमाज और जकात के जरिए से अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाओ, अपनी रूहानी गजा का सम्मान करो और अपने अंदरून को जो है इससे रोशन और मुनव्वर करो, तो उस वक्त जो है वो ये कहते थे, अरे काश हमको भी लड़ने का हुक्म दिया जाता। अब जब उन्हें लड़ाई का हुक्म दिया गया तो उनमें से एक फरीक का हाल ये है कि लोगों से ऐसा डर रहे हैं जैसे खुदा से डरना चाहिए या कुछ उससे भी बढ़कर। कहते हैं, खुदाया यहाँ पर लड़ाई का हुक्म क्यों लिख दिया गया, क्यों ना हमें अभी कुछ और मोहलत दी। उनसे कहो, दुनिया का सरमाया जिंदगी थोड़ा है और आखिरत एक खुदा तर्स इंसान के लिए ज्यादा बेहतर है, और तुम पर जुल्म का एक शम्मा बराबर भी ना किया जाएगा। रही मौत तो जहां भी तुम हो बहरहाल तुम्हें आकर रहेगी, खा तुम कैसी ही मजबूत इमारतों में हो। तो वो लोग जो जान के डर से जंग में हिस्सा नहीं लेना चाहते थे, उन्हें अल्लाह ताला ने क्लैरिफिकेशन दी। अगर उन्हें कोई फायदा पहुंचता है तो कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से है, और अगर कोई नुकसान उन्हें पहुंचता है तो कहते हैं ये तुम्हारी बदौलत है। यानी जैसे कोई मुसीबत आई उसका सारा के सारा इल्जाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर धरने की कोशिश करते। कहो, सब कुछ अल्लाह की तरफ से। आखिर उन लोगों को क्या हो गया है कि कोई बात उनकी समझ में नहीं आती? है इंसान, तुझे जो भलाई भी हासिल होती है अल्लाह की इनायत से हासिल होती है, और जो मुसीबत तुझ पर आती है वो तेरे अपने कसब व अमल की बदौलत है। अब ये एक अहम अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह तो हमारे लिए खैर ही चाहता है, वो कभी हमारे लिए शर नहीं चाहता, लेकिन बाज़ औक़ात हम अपने चॉइसेस से, अपने अमल से जो है शर अपने लिए जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं और अपने ऊपर आयत कर लेते हैं। अब हमने तुमको लोगों पर रसूल बनाकर भेजा है और इस पर खुदा की गवाही काफी है, जिसने रसूल की इताअत की उसने दरअसल खुदा की इताअत की, और जो मुंह मोड़ गया तो बहरहाल हमने तुम्हें उन लोगों पर पासवान बनाकर तो नहीं भेजा है कि तुम लाजमन जो है उनके उनके दिल में ये बात उतार कर ही रहो। वो मुंह पर कहते हैं कि हम मुती फरमान हैं, मगर जब तुम्हारे पास से निकलते हैं तो इनमें से
एक गिरोह रातों को जमा होकर तुम्हारी बातों के खिलाफ मशवरे करता है। अल्लाह उनकी ये सारी सरगोशियां लिख रहा है, तुम उनकी परवाह ना करो और अल्लाह पर भरोसा रखो, वही भरोसे के लिए काफी है। ये लोग कुरान पर गौर नहीं करते? अगर ये अल्लाह के सिवा किसी और की तरफ से होता तो इसमें बहुत कुछ इख्तलाफ बयानी पाई जाती, यानी बहुत सारे ऐसे कॉन्ट्रडिक्शन तुम देखते कि जो तुम्हें किताब में मिलते, जो अब अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है। ये लोग जहाँ कोई इत्मीनान बख्श या खौफनाक खबर सुन पाते हैं उसे लेकर फैला देते हैं। तो ये हमारा तरीका नहीं होना चाहिए कि जहाँ हमारे पास व्हाट्सएप पे कोई वीडियो आया, व्हाट्सएप पे कोई न्यूज आई, हमने फौरन 10 लोगों को जो है फॉरवर्ड कर दिया। अब पता नहीं उसमें कितना हकीकत है, कितना जो है उसमें उसमें झूठ है, वो कितना सच है। और बाज़ औक़ात ऐसा करके जो है हम बहुत सारा शर दुनिया में फैलाते हैं और बहुत सारे शर फैलाने वालों की जो है सपोर्ट करने लगते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जब भी ये कोई इत्मीनान बख्श या खौफनाक खबर सुन पाते हैं उसे लेकर फैला देते हैं। हालांकि अगर ये उसे रसूल और अपनी जमात के जिम्मेदार असहाब तक पहुंचाए, तो जब भी कोई ऐसी खबर पहुंचे, जब भी कोई ऐसी चीज मिले, तो उसे उन लोगों तक पहुंचाओ जो उसको हल करने का कोई रिसोर्स रखते हैं, उनके पास उनको हल करने का कोई तरीका हो। तो वो ऐसे लोगों के इल्म में आ जाए जो उनके दरमियान इस बात की सलाहियत रखते हैं कि इससे सही नतीजा अखज कर सकें। तुम लोगों पर अल्लाह की मेहरबानी और रहमत ना होती तो तुम्हारी कमजोरियां ऐसी थी कि महदूद चंद के सिवा तुम सब शैतान के पीछे लग गए होते। नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। तुम अल्लाह की राह में लड़ो, तुम अपनी जात के सिवा किसी और के लिए जिम्मेदार नहीं हो। अलबत्ता अहले ईमान को लड़ने के लिए उकसाओ, वही नहीं कि अल्लाह काफिरों का जोर तोड़ दे। अल्लाह का जोर सबसे ज्यादा जबरदस्त और उसकी सजा सबसे ज्यादा सख्त है। जो भलाई की सिफारिश करेगा वो उसमें से हिस्सा पाएगा, और जो बुराई की सिफारिश करेगा वो उसमें से हिस्सा पाएगा, और अल्लाह हर चीज पर नजर रखने वाला है। और जब कोई एहतराम के साथ तुम्हें सलाम करे, अब देखिए जब इतनी सारी बातें मुनाफिकीन के बारे में और लोगों के बारे में नाजिल हुई तो इस बात को बहुत अंदेशा था कि मुसलमानों का एक एक बहुत ही रिएक्शन जो सामने आएगा वो ये कि हो सकता है वो उनसे ठीक से बात भी ना करें, उनसे कोई राबता भी ना रखें, उनसे सलाम कलाम भी जाए वो ना करें। तो हमें ये हिदायत दी जा रही है कि अगर वो सलाम करें तो उसको बेहतर तरीके के साथ जवाब दो, या कम अज कम उसी तरह। अल्लाह हर चीज का हिसाब लेने वाला है। अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई खुदा नहीं है, और वो तुम सबको कयामत के दिन जमा करेगा जिसके आने में कोई शुबा नहीं। और अल्लाह की बात से बढ़कर सच्ची बात और किसकी हो सकती है? फिर ये तुम्हें क्या हो गया है कि मुनाफिकीन के बारे में तुम्हारे दरमियान दो राय पाई जाती हैं? अब देखिए कुछ मुसलमान ऐसे थे जिनके कुछ रिश्तेदार दोस्त अहबाब जो है वो अभी भी दुश्मनों के ही इलाके में थे, और वो हिजरत का हुक्म आ जाने के बावजूद हिजरत नहीं कर रहे थे, इसलिए कि शायद यहाँ पर जहाँ वो रह रहे हैं वहां पर उनका अच्छा कारोबार था। तो अल्लाह रब लालमीन जो है यहाँ फरमा रहे हैं कि इन लोगों के बारे में तुम्हारी दो राय क्यों हो गई है, हालांकि जो बुराइयां उन्होंने कमाई है उनकी बदौलत अल्लाह उन्हें उल्टा फेर चुका है। क्या तुम चाहते हो कि जिसे अल्लाह ने हिदायत नहीं बख्शी उसे तुम हिदायत बख्श दो, हालांकि जिसको अल्लाह ने रास्ते से हटा दिया उसके लिए तुम कोई रास्ता नहीं पा सकते? वो तो ये चाहते हैं कि जिस तरह वो खुद काफिर है इसी तरह तुम भी काफिर हो जाओ, ताकि तुम और वो सब यकसा हो जाएं। लिहाजा इनमें से किसी को अपना दोस्त ना बनाओ जब तक कि वो अल्लाह की राह में हिजरत करके ना आ जाए, और अगर वो हिजरत से बाज रहे तो जहां पाओ उन्हें पकड़ो और कत्ल करो। तो गर्ज ये, और इनमें से किसी को अपना दोस्त और मददगार ना बनाओ। और अब इसी यही लेजिस्लेशन का सिलसिला जो है आगे चलता है कि किन के साथ कैसा रवैया अख्तियार करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें हुक्म दिया है। अलबत्ता वो मुनाफिक इस हुक्म से मुस्तस्ना है जो किसी ऐसी कौम से जा मिले जिसके साथ तुम्हारा मुआहदा हुआ है। अब अगर मुसलमानों का मुआहदा हुआ है किसी लोगों के साथ, तो फिर जो है
ये वाला मामला जो है उनके साथ नहीं होगा, से इस्तिस्ना दिया है। इसी तरह वो मुनाफिक भी मुस्तस्ना है जो तुम्हारे पास आए हैं और लड़ाई से दिल बर्दाश्ता है, ना तुमसे लड़ना चाहते हैं ना अपनी कौम से। अल्लाह चाहता तो उनको तुम पर मुसल्लत कर देता और वो भी तुमसे लड़ते, लिहाजा अगर वो तुमसे किनारा कश हो जाए और लड़ने से बाज रहे और तुम्हारी तरफ सुलह व आशती का हाथ बढ़ाए, ने तुम्हारे लिए उन पर दस्तराजी की कोई सबील नहीं रखी है। तो अगर वो नहीं ये अगर जो है वो तुमसे लड़ना नहीं चाहते हैं, वो सुलह का हाथ बढ़ा रहे हैं, तो तुम जो है उस हाथ को नहीं झटको। एक और किस्म के मुनाफिकीन तुम्हें ऐसे मिलेंगे जो चाहते हैं कि तुमसे भी अमन में रहे और अपनी कौम से भी, मगर जब कभी फितने का मौका पाएंगे उसमें फूट पड़, यानी ये कौन से लोग हैं, ये अब्दे अब्दुल्ला नहीं है, अब्दे फायदा है, अब्दुल फायदा है। जहाँ फायदा दिखेगा वहां जो है ये मुड़ जाएंगे। ऐसे लोग अगर तुम्हारे मुकाबले से बाज ना रहे और सुलह व सलामती तुम्हारे आगे पेश ना करें और अपने हाथ ना रोकें, तो जहां वो मिले उन्हें पकड़ो और मारो। उन पर हाथ उठाने के लिए हमने तुम्हें खुली हुज्जत दे दी है, यानी ये बहैसियत एक एक फॉर्म के जो है ये जंग के ताल्लुक से, ये किसी एक इंडिविजुअल को ये राइट नहीं दिया जा रहा। किसी मोमिन का काम ये नहीं है कि दूसरे मोमिन को कत्ल करे, अल्लाह ये कि इससे चूक हो जाए। यानी मोमिन को कत्ल करना, यानी गुनाहों में जो कबायर गुनाह है उसमें वन ऑफ द ग्रेटेस्ट गुनाह ये है कि किसी मुसलमान को कोई मुसलमान कत्ल कर दे। अच्छा, अब अगर गलती से भी हुआ है, अगर अगर जानबूझकर हुआ है तो उसकी सजा तो जहन्नम से कम है ही नहीं, और अगर गलती से हुआ है तो उसके लिए अल्लाह ताला ने कुछ कुछ हमें जो है यहाँ पर कवानीन नाजिल फरमाए हैं। और जो शख्स किसी मोमिन को गलती से कत्ल कर दे, तो उसका कुफारा ये है कि एक मोमिन को गुलामी से आजाद करे और मकतूल के वारिसों को खूनबहा दे, लाए कि वो खूनबहा माफ कर दे। लेकिन अगर वो मुसलमान मकतूल किसी ऐसी कौम से था जिससे तुम्हारी दुश्मनी हो, तो उसका कुफारा एक गुलाम आजाद करना है, यानी एक ऐसी आबादी या एक ऐसा मुल्क या एक ऐसी कौम जो मुसलमान नहीं है लेकिन हमारा मुहायदा हुआ है उनके साथ, हमारे मुल्क का, तो उसका कुफारा क्या है, तुम्हें एक गुलाम, मोमिन गुलाम जो आजाद करना होगा। और अगर वो किसी ऐसी गैर मुस्लिम कौम का फर्द था जिससे तुम्हारा मुआहदा हो, तो उसके वारिसों को खून बहा दिया जाएगा और एक मोमिन गुलाम को आजाद करवाना होगा। फिर जो गुलाम ना पाए वो पै दर पे 2 महीने के रोजे रखे। ये इस गुनाह पर अल्लाह से तौबा करने का तरीका है और अल्लाह अलीम और दाना है। तो देखिए, अगर ऐसा ना करने की सूरत में जो कुफारा है वो भी कितना सख्त है। रहा वो शख्स जो किसी मोमिन को जानबूझकर कत्ल करे, उसकी सजा जहन्नुम है जिसमें वो हमेशा रहेगा। उस पर अल्लाह का गजब और उसकी लानत है और अल्लाह ने उसके लिए सख्त अजाब मुहैया कर रखा है। ऐ लोगों, जो ईमान लाए हो, जब तुम अल्लाह की राह में जहाद के लिए निकलो तो दोस्त और दुश्मन में तमीज करो, और जो तुम्हारी तरफ सलाम से तकदीम करे उसे फौरन ना कह दो कि तुम मोमिन नहीं हो। अगर तुम दुनियावी फायदे के लिए चाहते हो कि अगर ऐन लड़ाई के मौके पर वो कलमा पढ़ दें और तुम्हें लग रहा है नहीं नहीं बस अपनी जान बचाने के लिए कर रहा है, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं अल्लाह के पास तुम्हारे लिए बहुत से अम्वाल गनीमत है। आखिर इसी हालत में तुम खुद भी तो इससे पहले मुब्तला रह चुके हो, फिर अल्लाह ने तुम पर एहसान जताया, लिहाजा तहकीक से काम लो, जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे बाखबर है। मुसलमानों में से वो लोग जो किसी माजूरी के बगैर घर बैठे रहते हैं, अब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी मजीद तफसील जो है दो ऊपर नाजिल फरमाई थी वो की कि जो लोग बगैर माजूरी के बैठे रहते हैं और वो जो अल्लाह की राह में जान और माल से जहाद करते हैं, दोनों की हैसियत अल्लाह के आगे एक जैसी नहीं है। अल्लाह ने बैठने वालों की बनिस्बत जान और माल से जहाद करने वालों का दर्जा बड़ा रखा है। अगरचे हर एक के लिए अल्लाह ने भलाई ही का वादा फरमाया है, मगर उसके यहाँ मुजाहिदों की खदमत का मुआवजा बैठने वालों से बहुत ज्यादा है। उनके लिए अल्लाह की तरफ से बड़े दर्जे हैं और मगफिरत और रहमत है, और अल्लाह बड़ा माफ करने वाला और रहम फरमाने वाला है।
तो जो अमल कर रहा है, जो अमलन अपनी अपने ईमान की गवाही दे रहा है, वो ज्यादा मोतबर है। जो लोग अपने नफ्स पर जुल्म कर रहे थे, जुल्म का डेफिनेशन हमने देखा कल, उनकी रूही जब फरिश्तों ने कब्ज़ की तो उनसे पूछा कि तुम किस हाल में थे। उन्होंने जवाब दिया कि हम जमीन में कमजोर और मजबूर थे। फरिश्तों ने कहा, क्या खुदा की जमीन वैसी ना थी कि तुम इसमें हिजरत करते। ये वो लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है, और वो बड़ा ही बुरा ठिकाना है। हाँ, जो मर्द, औरतें और बच्चे वाकई बेबस हैं और निकलने का कोई रास्ता और जरिया नहीं पाते, बईद नहीं कि अल्लाह उन्हें माफ कर दे। अल्लाह बड़ा माफ करने वाला और दरगुजर फरमाने वाला है। अब देखिए, वो लोग जो अपने किसी मफाद की वजह से हिजरत करके आप सल्लम की सोसाइटी में नहीं जुड़ना चाह रहे थे, उनके ताल्लुक से अब अल्लाह ने फाइनल जो है ये लेजिस्लेशन दे दिया कि ये जो है बिल्कुल सरी जो है अल्लाह के साथ कुफ्र करना है। लेकिन इससे मुस्तस्ना रखा उन मजलूमों को, उन औरतों को, उन बच्चों को जिनके अख्तियार में नहीं था कि वो हिजरत करते। जो कोई अल्लाह की राह में हिजरत करेगा, वो जमीन में पनाह लेने के लिए बहुत जगह और बसर औकात के लिए बड़ी गुंजाइश पाएगा। तो देखिए, ये जो मामला अल्लाह ने हिजरत का रखा है, उसमें इतनी बरकतें रखी है। हिजरत क्या है? हिजरत ये है कि इंसान को जो है, जहाँ वो जिस वतन में है, जिस मुल्क में है, वहां उसे अपने दीन पर चलने की आजादी नहीं है, तो फिर जो है ये बात उस पर लागू होती है। और अगर वो ऐसा करता है, तो अल्लाह से पनाह, बहुत जगह और बसर औकात के लिए बड़ी गुंजाइश पाएगा। और जो अपने घर से अल्लाह और रसूल की तरफ हिजरत के लिए निकले, तो रास्ते ही में उसे मौत आ जाए, उसका अजर अल्लाह के जिम्मे वाजिब हो गया। अल्लाह बहुत बख्शिश फरमाने वाला और रहीम है। यानी अभी वो मंजिल पे पहुंचा ही नहीं था, उसने हिजरत के लिए पहला कदम निकाला था, उसकी मौत आ गई, लेकिन उसे अल्लाह ताला ने जो है वो सवाब में जो है वो शामिल कर लिया। अब यहाँ से जो है हमें अल्लाह ताला पसर सलात के ताल्लुक से फरमा रहे हैं। इससे हमें पता चलता है कि हर हाल में जो अल्लाह ने नमाज का हुक्म दिया है, उससे हमारे दीन में नमाज की अहमियत का पता चलता है। हमारे दीन की असास, हमारे दीन में बुनियाद जो है वो नमाज है। अगर हमारी नमाजें जो हैं पाबंदी के साथ नहीं है, उनकी हिफाजत हम नहीं कर रहे हैं, तो हमारा हर दूसरा अमल जो है वो बहुत जो है बेमानी होने लगता है। बिकॉज नमाज जो है वो दरअसल दीन की बुनियाद है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब तुम लोग सफर के लिए निकलो, तो कोई मुजायका नहीं अगर नमाज में इख्तिसार कर दो, अन तक शुरू मिना सौलाती। तो ये कसर क्या है? हम जो है मगरिब और फजर की नमाजों को छोड़कर जोहर, असर और इशा में 2 रकत फर्ज के बजाय जो है उसको, उसकी तकसीर कर लेते हैं और सिर्फ 2 रकत पढ़ी जाती है। जबकि तुम्हें अंदेशा हो कि काफिर तुम्हें सताएंगे, क्योंकि वो खुल्लम खुल्ला तुम्हारी दुश्मनी पर तुले हुए हैं। ऑल राइट, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें ये छूट भी दी है कि अगर दुश्मन का खतरा है, खौफ है, और वो इस ताक में है कि तुम जैसे ही नमाज पे खड़े रहो, वो जो है तुम पर हमलावर हो जाए, तो अल्लाह ताला जो है तुम्हें कसर का हुक्म देता है। अब देखिए, कसर जो है हमारे दीन में एक किस्म की रुख्सत है। रुख्सतों से फायदा उठाने को जो है तकवे के खिलाफ समझना, ये क्या है? ये दीन में जो है दरअसल एक्सट्रीमिज्म, शिद्दत और गुलू के रुझान को जो है पैदा करता है। इसी तरह अगर कोई ये इंसिस्ट करे कि रुख्सत को वजूब का दर्जा दे दे कि ये वाजिब है, या इसी तरह से ये रुख्सत पर अमल करना ही अजीमत है, तो उसने भी जो एक दूसरे किस्म का की जो है शिद्दत अख्तियार की दीन में। ए मुसलमानों, ए नबी, जब तुम मुसलमानों के दरमियान हो में हो और हालत जंग में उन्हें नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो। अब देखिए, ये मामला आपके साथ खास है, क्योंकि हर कोई जो आपसे की इक्तदा में जो है वो नमाज पढ़ना चाहता था। यानी जब ये सलात का हुक्म दिया गया, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलात
लीड कर रहे हैं, तो हर कोई चाहता है कि वो उसी तरह आप सल्लम की की इमामत में जो है वो ज्यादा से ज्यादा नमाज पढ़े। तो देखिए, इससे सहाबाए कराम पर शौक और जौक जो है वो झलकता है कि वो कितने ज्यादा इस बात के मुतमन्नी रहते थे, हर हर नेक काम में जो है सबकत करके उसमें से जो है अज्र कमाना जो है वो चाहते थे। और इसी तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी जो थी वो उनके दिल में शदीद थी। अब अल्लाह ताला जो है यहाँ फरमा रहे हैं कि ओके, जब तुम मुसलमानों के दरमियान हो और हालत जंगों ने नमाज पढ़ाने खड़े हो, तो चाहिए कि इनमें से एक गिरोह तुम्हारे साथ खड़ा हो और असलाह लिए रहे। यानी असलाह जो है वो तुम नहीं तो फिर भी ले रहे हो जब तुम्हारे यहाँ खौफ का मामला है, फिर जब वो सिजदा कर ले तो पीछे चला जाए और दूसरा गिरोह जिसने अभी नमाज नहीं पढ़ी है आकर तुम्हारे साथ पढ़े और वो भी चौकन्ना रहे और अपने असलाह लिए रहे, क्योंकि कफारिस्ताक में है कि तुम अपने हथियारों और अपने सामान की तरफ से जरा गाफिल हो तो वो तुम पर यक बारगी टूट पड़े। तो डर और खौफ की हाल में जो है ये हुक्म दिया कि अपनी अपने हथियारों से लैस होकर पढ़ो। तो हमें क्या पता चलता है कि एहतियात के जो भी तकाजे हैं उनसे हम किसी भी हाल में बेपरवाह नहीं हो सकते। मैं नहीं बोल सकता अरे हम तो नमाज पढ़ रहे हैं ना, अल्लाह हमारी हिफाजत करेगा। नहीं, तुम्हारे मकदूर भर, तुम्हारी कुदरत में जो कुछ है अपनी एहतियात के लिए सामान करना वो तुम जरूर करो। अलबत्ता अगर तुम बारिश की वजह से तकलीफ महसूस करो या बीमार हो तो असलाह रख देने में मजाक नहीं, मगर फिर भी चौकन्ने रहो। यकीन रखो कि अल्लाह ने काफिरों के लिए रुस्वा को नजाब मुहैया कर रखा है। फिर जब नमाज से फारिग हो जाओ तो खड़े और बैठे और लेटे हर हाल में अल्लाह को याद करते रहो, और जब इत्मीनान नसीब हो जाए तो पूरी नमाज पढ़ो। तो देखिए, दरहकीकत फर्ज ये ऐसा फर्ज है जो पाबंदी वक्त के साथ अहले ईमान पर लाजिम किया गया है। तो ये नमाज की इतनी अहमियत, इतनी ताकीद और कताल और जंग के मौके पर भी जो है इसको इसने एहतमाम के साथ जो है कायम करने का हमें हुक्म दिया है। तो इससे पता चलता है कि हमारे दीन में नमाज की कितनी ज्यादा अहमियत है। दरअसल जिहाद का भी जो हुक्म है वो इसलिए थोड़ी ना है कि हम अपनी हुकूमतें, अपनी सत्तवतें कायम करें या जो है हम लोग जमीन में फितना फैलाएं। अल्लाह ताला ने अगर किताल का हुक्म दिया भी है तो सिर्फ इसलिए कि इससे जो है फितने का खात्मा हो दुनिया में, राइट? दैट्स द रीजन। अब इसके लिए एक शऊर, मुझे मेरे अपने अंदर एक शऊर रखना होगा जो किससे पैदा होगा, अल्लाह की याद से, जो अल्लाह ताला से के साथ जुड़ने से होगा। और कुरान करीम वो हबलुल्ला है जो हमें अल्लाह से जोड़ देता है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हमारे दिलों में ये जौक अता करे कि हम लेटे बैठे खड़े हर हाल में अल्लाह को याद करें, और हमारा दिल जो है वो हमारी नमाजों में ऐसे ही लगे, यू नो, ऐसे ही बेकरार हो अपने अपनी नमाज में जाने के लिए, जिस तरह से हम सहाबाए कराम के बारे में पढ़ते हैं। देखिए, उनकी नमाजों हमारी नमाजों में एक फर्क ये है कि उनकी नमाजें अल्लाह ताला के साथ मुनाजात और हम कलामी हुआ करती थी। वो अल्लाह से बात किया करते थे, वो अल्लाह से नमाजों में दुआ मांगा करते थे। हमारा मसला ये है कि हम अल्लाह से बातचीत नमाज के बाद करते हैं ना, हम अपनी मुनाजात और दुआएं नमाज पढ़ने के बाद के लिए रखते हैं। तो जाहिर सी बात है कि फिर वो जो एक कनेक्शन, वो जो एक ताल्लुक, वो एक राब्ते का जरिया जो अल्लाह ने नमाज के जरिए से हमें अता किया है, इसे जो है हम कहीं डाइल्यूट कर देते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें ऐसी नमाजें पढ़ना नसीब हो कि जिसमें हम जब सजदे में जाएं तो हमें ऐसा लगे जैसे हम अल्लाह ताला को देख रहे हैं। अल्लाह ताला हमें नमाज की वो लज्जत, हमें नमाज का वो सुरूर हमारी जिंदगियों में शामिल कर दे, हमें उन खुश नसीबों में शामिल कर दे जिन्हें इतनी खूबसूरत खुशू और खुशबू वाली नमाज जो है वो नसीब हो। इस गिरोह के ताकुब में कमजोरी ना दिखाओ। अगर तुम तकलीफ उठा रहे हो तो तुम्हारी तरह वो भी तकलीफ उठा रहे हैं। अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, तुम्हारा ईमान कैसा है?
जो तुम्हें इतनी कुर्बानी देने पर भी आमादा नहीं करता, वो जो हक के खिलाफ है, वो जो बातिल पर है, वो जो ताहूत के साथ है, वो तुमसे ज्यादा इस बात की लगन और मेहनत और जद्दोजहद रखते हैं कि वो अपने आप को ज्यादा लगा रहे हैं, ज्यादा मेहनत कर रहे हैं। तुम जो ये कहते हो कि हम अल्लाह से मांग रहे हैं, ये तो बहुत बड़ा वाला दावा है ना जो हम करते हैं, अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो उस दावे के ऐन मुताबिक तो तुम्हारे ऊपर ये ज्यादा हक आयद होता है, और तुम अल्लाह से उस चीज के उम्मीदवार हो जिसके वो उम्मीदवार नहीं है। अल्लाह सब कुछ जानता है और वो हकीम और दाना है। ए नबी, ये किताब हमने ये किताब हक के साथ तुम्हारी तरफ नाजिल की है, ताकि जो राह रास्त अल्लाह ने तुम्हें दिखाई है उसके मुताबिक लोगों के दरमियान फैसला करो। अब देखिए, ऐसा होता था कि कुछ मुसलमान जो आपसे सल्लम के साथ थे, वो ऐसे लोगों के ताल्लुक से जो अपने आप को बहुत इस्लाह पसंद बनाकर पेश करते थे, और अब तक उन्होंने हिजरत नहीं की थी, और बाज़ औक़ात जो है उनसे थोड़ी कमजोरियां भी जो है जाहिर होती थी, तो इनकी हिमायत में जो है कुछ अहले ईमान खड़े हो जाया करते थे। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है उन्हें आगाह कर रहा है, खबरदार कर रहा है कि नहीं, अब बहुत हो गई तुम्हारी हिमायत। अल्लाह की साफ साफ आयतें और सरीह अहकामात आ जाने के बाद भी जब वो यही पसंद करते हैं कि अपने तमाम मामलात का फैसला अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक ना करें, तो अब जो है तुम्हारे लिए भी ये ठीक नहीं है कि तुम उनकी जो है बेजा मुखालफत करो। जो लोग तुम बददियानत लोगों की तरफ से झगड़ने वाले ना बनो, और अल्लाह से दरगुजर की दरख्वास्त करो, वो बड़ा दरगुजर फरमाने वाला और रहीम है। जो लोग अपने नफ्स से खयानत करते हैं, तुम उनकी हिमायत ना करो। ये नफ्स से खयानत क्या है? एक्चुअली अल्लाह ताला बता फरमा रहे हैं कि अल्लाह की नाफरमानी से अल्लाह का कुछ नहीं बिगड़ेगा ना, अल्लाह ताला की खुदाई में कोई कमी नहीं हो जाएगी, उससे तुम अपना ही जो है बिगाड़ करोगे। अल्लाह को ऐसा शख्स पसंद नहीं है जो खयानतकार और मासियत पेशा हो, खवानन असीमा। ये लोग इंसानों से अपनी हरकत छुपा सकते हैं, मगर खुदा से नहीं छुपा सकते। वो तो उस वक्त भी उनके साथ होता है जब ये रातों को छुप कर उसकी मर्जी के खिलाफ मशवरे करते हैं। इनके सारे अमाल पर अल्लाह मुहीत है। हाँ, तुम लोगों ने इन मुजरिमों की तरफ से दुनिया की जिंदगी में तो झगड़ लिया, मगर कयामत के रोज की तरफ से कौन झगड़ेगा? आखिर वहां कौन इनका वकील होगा? अगर कोई शख्स बुरा फेल कर गुजरे या अपने नफ्स पर जुल्म कर जाए और उसके बाद अल्लाह से दरगुजर की दरख्वास्त करे, तो अल्लाह को दरगुजर करने वाला और रहीम पाएगा। तो देखिए, अगर अगर कोई गलती हो जाए, कोई खता हो जाए और उसपे सच्चे दिल से तौबा की जाए, अपने इस्लाह हाल की जाए, तो अल्लाह खुले हाथों से जो है अपने बंदे को समेट लेता है। मगर जो बुराई कमा ले तो उसकी ये कमाई उसी के लिए वबाल होगी। अल्लाह को सब बातों की खबर है और वो हकीम और दाना है। फिर जिसने कोई खता या गुनाह करके उसका इल्जाम किसी बेगुनाह पर थोप दिया, यानी एक तो ये है कि यानी ये गुनाह ही ना करना, बल्कि जब उनको पकड़ा जाए, जब उनको कॉन्फ्रंट किया जाए कि अच्छा तुम तो ऐसा कर रहे थे, अब तुम्हारा जो है ये भेद खुल गया, तो फौरन जो है कुछ और बात बना देना, अपना इल्जाम किसी और पर लगा देना। किसी बेगुनाह पर थोप दिया, उसने तो बड़े बोहतान और सरी गुनाह का बार समेट लिया। अगर अल्लाह का फजल तुम पर ना होता और उसकी रहमत तुम्हारे शामिल हाल ना होती, तो इनमें से एक गिरोह ने तो तुम्हें गलत फहमी में मुब्तला करने का फैसला कर ही लिया था। हालांकि हाँ, दर हकीकत वो खुद अपने सिवा किसी को गलत फहमी में मुब्तला नहीं कर रहे थे और तुम्हारा कोई नुकसान ना कर सकते थे। अल्लाह ने तुम पर किताब और हिकमत नाजिल की है और तुमको वो कुछ बताया है जो तुम्हें मालूम ना था, और उसका फजल तुम पर बहुत है। लोगों की खुफिया सरगोशियों में अक्सर और बेशतर कोई भलाई नहीं होती। देखिए, एक एक सौले माशरे और सोसाइटी की बुनियाद के ताल्लुक से
आयतें नाजिल की जा रही हैं। अब इसमें क्या गिनवाया, इसमें ये गिनवाया कि देखो सरगोशियों से जो है ना थोड़ा दूर रहा करो, यानी तीन लोग हैं तो दो आपस में जो है सरगोशी करने लगे हो और तीसरे को जो है बिल्कुल छोड़ दें। ये सब अच्छी आदतें नहीं। हो सकता है कि तुम जरूरी नहीं कि कोई बुरी बात कर रहे होगे, लेकिन इससे जो है लोगों के दिलों में बदगुमानियां पैदा होती हैं। हाँ, अगर कोई पोशीदा तौर पर सदका और खैरात की तलकीन करे या किसी नेक काम के लिए लोगों के मामलात में इस्लाह करने के लिए किसी से कुछ कहे तो ये अलबत्ता भली बात है, और जो कोई अल्लाह की रजा जुई के लिए ऐसा करेगा उसे हम बड़ा अज्र अता करेंगे। मगर जो शख्स रसूल की मुखालफत पर कमर बस्ता हो और अहले ईमान की रविश के सिवा किसी और रविश पर चले, बरहाला कि उस पर राह रास्त वाजे हो चुकी हो, तो उसको हम उसी तरफ चलाएंगे जिधर वो खुद फिर गया, उसे जहन्नम में झोंकेंगे जो बदतरीन जाए करार है। अब अल्लाह जो है आगे फरमा रहे हैं कि अल्लाह के यहाँ बस शिर्क ही की बख्शिश नहीं है इसके सिवा, और सब कुछ माफ हो सकता है अल्लाह जिसे वो माफ कर रहा है। जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया वो तो गुमराही में बहुत दूर निकल गया। वो अल्लाह को छोड़कर देवियों को माबूद बनाते हैं। ये मामला हम अपने यहाँ भी देखते हैं, राइट? वो उस बागी शैतान को माबूद बनाते हैं जिसको अल्लाह ने लानत जदा किया है। अब जब वो ये गुनाह करते हैं तो वो शैतान से की जो है दरअसल जो है पैरवी करते हैं, और वो शैतान ही है जिसने अल्लाह से कहा था कि मैं तेरे बंदों में से एक मुकर्रर हिस्सा लेकर रहूंगा। ये हमने सूरतुल बकरा में इंसानियत के आगाज पर ये देखा था ना कि किस तरह शैतान ने कहा कि मैं उन्हें भटकाऊंगा, उन्हें बहकाऊंगा, मैं उन्हें आरजुओं में उलझाऊंगा। तो देखिए शैतान क्या क्या करता है, हमें बहकाता है, हमें आरजुओं में उलझाता है, और उन्हें हुक्म देगा, हुक्म दूंगा और मेरे हुक्म से जानवरों के कान फाड़ेंगे। यानी वो अल्लाह ताला ने जो नेमत हमारे इस्तेमाल के लिए दी थी हम उसमें भी बिगाड़ पैदा करेंगे, और मैं उन्हें हुक्म देगा हुक्म दूंगा और वो मेरे हुक्म से खुदाई साख में रद्दो बदल करेंगे। अभी खुदाई साख में रद्दो बदल करना कैसा, ये फितना तो आज हम देख ही रहे हैं कि मर्द मर्द नहीं रहना चाहता और औरत औरत नहीं रहना चाहती। तो ये सारे जो बहकावे हैं ये दरअसल सब के सब शैतान की तरफ से हैं। शैतान को जिसने अल्लाह के बजाय अपना वली और सरपरस्त बना लिया उस सरीह नुकसान में पड़ गया। वो इन लोगों से वादे करता है और उन्हें उम्मीद दिलाता है, मगर शैतान के सारे वादे फरेब के सिवा और कुछ नहीं है। इन लोगों का ठिकाना जहन्नुम है जिससे खलासी की ये कोई सूरत ना पाएंगे। रहे वो लोग जो ईमान ले आए और नेक अमल करें तो उन्हें हम ऐसे बागों में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें बहती होंगी और वो हमेशा रहेंगे। ये अल्लाह का सच्चा वादा है, और अल्लाह से बढ़कर कौन अपनी बात में सच्चा होगा। अंजामे कार ना तुम्हारी आरजुओं पर मौकूफ है ना अहले किताब की आरजुओं पर। जो भी बुराई करेगा यानी कामयाबी, आखिरत की कामयाबी जो है वो सिर्फ सोचने पर नहीं है कि मैं ये बस सोचूं और वो मुझे मिल जाए, नहीं, उसके लिए अमल करना होगा, उसके लिए अपने अमल से गवाही पेश करनी होगी। जो भी बुराई करेगा उसका फल पाएगा और अल्लाह के मुकाबले में अपने लिए कोई हामी और मददगार ना पा सकेगा। और जो नेक अमल करेगा खा मर्द हो या औरत, बशर्त ये कि हो वो मोमिन, तो ऐसे लोग ही जन्नत में दाखिल होंगे और उनकी जरा बराबर हक तलफी ना होने पाएगी। उस शख्स से बेहतर और किसका तरीका जिंदगी हो सकता है जिसने अल्लाह के आगे सरे तस्लीम खम कर दिया और अपना रवैया नेक रखा और यकसू होकर इब्राहिम के तरीके की पैरवी की, उस इब्राहिम के तरीके की, वत्तखज़ल्लाहु इब्राहिम खलीला, कि जिसे अल्लाह ने अपना खलील, ये खलील लफ्ज में जो है ना एक कायनात मुजबर है। खुलत कहते हैं दो लोगों के दरमियान एक ऐसे रिलेशनशिप की जो किसी इजहार का मोहताज ना हो, जिसमें अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं करना पड़े और ना ही वो किसी कोशिश का मोहताज हो। इनके दोनों के बीच में इतनी कुर्बत हो के कोई और चीज इनके बीच में हो ही ना, इसे जो है खुलत कहते हैं। और अल्लाह ताला ने
इतना खूबसूरत टाइटल जो है वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए जो है वो फरमाया है। तो यहाँ पर जो मुनाफिकीन और अहले किताब का जिक्र आया तो उन्हें दोबारा से यही बात बताई जा रही है कि इब्राहिम ही से तुम्हारा सर रिश्ता है ना, तो उसी से जो है अपनी नस्बत को जोड़ो। आसमान और जमीन में जो कुछ है अल्लाह का है और अल्लाह हर चीज पर मुहित है। लोग तुमसे औरतों के मामले में फतवा पूछते हैं। अब देखिए सूरत के आगाज में अल्लाह ताला ने हमें ये लेजिस्लेशन दिया था कि यतीमों की माओ से अगर तुम्हें जो है निकाह करना पड़े या उन यतीमों की निगहदाश्त के तौर पर, तो अल्लाह ताला जो है तुम्हें एक से जायद निकाह की जो है इजाजत देता है, लेकिन वो इजाजत जो है अदी की शर्त के साथ थी। तो अब यहाँ पे चंद सवालात पैदा हो गए। सवालात ये पैदा हुए कि क्या अदल उस तरह से किया जा सकता है कि जिसमें जो है इंसान अपने जज्बात, अपने एहसास और इन सब में भी जो है बिल्कुल यकसा हो। तो इसकी एक क्लेरिफिकेशन दी गई है। तो यही बात है जो अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं, और साथ ही वो अहकाम भी याद दिलाता है जो पहले से तुमको इस किताब में सुनाए जा रहे हैं। यानी वो अहकाम जो उन यतीम लड़कियों के मुतालिक हैं जिनके हक तुम अदा नहीं करते और जिनके निकाह करने से तुम बाज रहते हो या लालच की बिना पर तुम खुद इनसे निकाह कर लेना चाहते हो। तो होता ये था बाज औकात कि अगर वो लड़की जो है मालदार होती और खूबसूरत होती तो वो चाहते कि उसका मेहर भी ना दें, उसका माल भी समेट लें और उससे निकाह भी कर लें, किसी और को निकाह भी नहीं करने देते उससे। और अगर वो लड़की जो है बहुत ज्यादा खूबसूरत ना होती तो फिर वो चाहते कि माल समेट लें और उसको किसी और से भी जो है निकाह करने ना दें। और वो अहकाम जो इन बच्चों के मुतालिक हैं जो बेचारे कोई जोर नहीं रखते, तो यानी जो अल्लाह ताला ने यतामा की केयर का और यतामा की किफालत का जो है दिया था उसके ताल्लुक से बताया कि अल्लाह तुम्हें हिदायत करता है कि यतीमों के साथ इंसाफ पर कायम रहो और जो भलाई तुम करोगे वो अल्लाह के इल्म से छुपी ना रह जाएगी। अब देखिए हमने पढ़ा था इससे पहले औरत का नुशूज कि अगर जो है औरत नुशूज पर आमादा हो जाए, वो मर्द की कवामियत को चैलेंज करे, कोई बदचलनी का इरतकाब करे और इस तरह के किसी गुनाह में मुलव्वस हो जाए तो उसके साथ क्या मामला किया जा सकता है। अब यहाँ ये बताया जा रहा है वह इन इमरातुन खाफत मिन बालिहा नुशूजन। अब अगर किसी औरत को खदशा हो कि उसका मर्द जो है उसके साथ नुशूज कर रहा है। मर्द का नुशूज क्या होता है? मर्द का नुशूज ये होता है कि वो अपनी बीवी के जो भी हुकूक है उसे तस्लीम ना करे, उसे पूरा ना करे और जो है पूरी तरह से उसे पीछा छुड़ाने पर आमादा हो जाए। तो मुजायका नहीं अगर मियाँ और बीवी कुछ हुकूक की कमी बेशी पर आपस में सुलह कर लें। यानी अगर जो है औरत फिर भी जो है इसको निभाना चाहती है और चाहती है कि वो इस निकाह में रहे तो वो जो है अपने कुछ हुकूक से दस्तबरदार हो जाए। सुलह बहरहाल बेहतर है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि खानगी जिंदगी में मामलात में जो है सुलह बेहतर है, वरना इंसान का दिल उसकी तबाह जो है वो तो बार बार उसे उकसाहटे देगी कि किसी चीज की वजह से, किसी चीज की लालच में या किसी चीज की ज्यादती पर जो है वो इस रिश्ते को खत्म कर दे। तो इंसान को बहुत सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा करना पड़ता है और अल्लाह ताला ये बात यहाँ गिनवा रहे हैं कि सुलह जो है ये निकाह का जो मामला है ये कोई खेल नहीं है, ये एक मिसाकुन गलीज है। ये तुम जिंदगी भर के एक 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 संजोग के साथ जो है तुम इस मामले को इख्तियार करते हो। तो ये नहीं हो, अल्लाह ताला ने इससे पहले भी हमें बताया ना कि देखो हो सकता है तुम एक बात नापसंद करते हो मगर वो तुम्हारे लिए अच्छी हो, और तुम एक बात जो है तुम्हें उनके अंदर नहीं अच्छी लगती लेकिन हो सकता है उसमें तुम्हारे लिए कोई भलाई हो। तो अल्लाह ताला यहाँ भी हमें बता रहे हैं कि सुलह बहरहाल बेहतर है, क्योंकि नफ्स जो है वो क्या करते हैं वह उहदी रतिल अनफुस शुहा। ये शुहा जो है दरअसल दिल की एक बीमारी है जिसे कहते हैं तंग दिली, जिसे कहते हैं तंग नजरी, जिससे इंसान का जर्फ जो है ना उसका अखलाक बहुत बहुत छोटा हो जाता है। वो सामने वाले को कुछ अता नहीं करना चाहता। वो अता करना सिर्फ माल और पैसा नहीं होता, वो मोहब्बत भी होती है, वो रिस्पेक्ट भी होता है, वो उसका जायज रुतबा भी होता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हाँ हम जानते हैं कि इंसानों के नफ्स तो शोह पर ही आमादा होते हैं
लेकिन सुलह बहरहाल जो है वो बेहतर है। और लेकिन अगर तुम लोग एहसान से पेश आओ और खुदा तरसी से काम लो, तो यकीन रखो अल्लाह तुम्हारे इस तर्ज अमल से बेखबर ना होगा। बीवियों के दरमियान पूरा पूरा अदल करना तुम्हारे बस में नहीं है, यानी ये बात अल्लाह ताला ने भी बता दी कि बीवियों के दरमियान अदल करना पूरी तरह से इंसान के बस में ही नहीं है। लाइक दिस इज बियॉन्ड ह्यूमन कैपेसिटी, तुम चाहो भी तो इस पे कादिर नहीं हो सकते। लिहाजा तो अब क्या करें, फिर कैसे करें तो फरमाया, एक बीवी की तरफ इस तरह ना झुक जाओ कि दूसरी को उधर लटकता छोड़ दो। अगर तुम अपना तर्ज अमल दुरुस्त रखो और अल्लाह से डरते रहो, तो अल्लाह चश्म पोशी करने वाला और रहम फरमाने वाला है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमारे दीन ने एक मर्द को एक से ज्यादा बीवी करने की जो इजाजत दी है, तो वो कोई इस वजह से नहीं दी है कि कि अल्लाह ताला जो है ने उसको एक लाइसेंस दे दिया है कि वो अपनी अपनी बेहयाइयों के लिए जो है एक लाइसेंस हासिल कर ले, बल्कि ये एक बहुत जिम्मेदारी, एक अजीम जिम्मेदारी का बार है। और अल्लाह ताला बार बार उसे ये याद दिलाते हैं कि देखो, तुम अगर इस लेजिस्लेशन से फायदा उठाना चाहते हो, तो इस शर्त के साथ ही तुम इससे फायदा उठा सकते हो, और वो है अदल। और वो अदल इस कदर मुश्किल काम है, तो ये कोई जो है इसे कोई आसान राह ना समझे, कोई उसे जो है बच्चों का खेल ना समझे और इस तरह से इस लेजिस्लेशन की पामाली ना करे। लेकिन अगर जोजैन एक दूसरे से अलग हो ही जाएं, तो अल्लाह अपनी वसी कुदरत से हर एक को दूसरे की मोहताजी से बेनियाज कर देगा। अल्लाह का दामन बहुत कुशादा है और वो दाना वो बीना है। अब देखिए, बाज सुलह बेहतर है, जितनी हम मवाफ़कत की शक्ल इख्तियार कर सके दोनों में सुलह कराने की, वो बेहतर है। लेकिन इस सुलह में भी जो है इस बात का हमेशा ख्याल रखा जाएगा कि ना ना किस ना किसी का अकड़ना हद से ज्यादा हो और ना किसी का दबना एक हद से ज्यादा हो। जब इस खुददारी को और इस सेल्फ रिस्पेक्ट को सामने रख कर जो है फिर ये सुलह पर आमादगी जो है वो जाहिर की जाएगी, तो औरत जो है वो इस डर में ना गिरफ्तार हो कि वो हर जायज नाजायज और उस हद को पामाल कर कर भी जो है अगर वो महज निभाने के लिए उस डर से वो निभा रही है कि फिर मेरा वाली हाल कौन होगा, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं नहीं, अल्लाह जो है तुम्हें कुशादगी अता करेगा। हाँ, पर जाहिर सी बात है ये एक बहुत जेन्युइन केस के लिए है। ऐसे नहीं है कि हर कोई बस जो है ये कोई बच्चों का खेल नहीं है। आसमानों और जमीन में जो कुछ है सब अल्लाह ही का है। तुमसे पहले जिनको हमने किताब दी थी उन्हें भी यही हिदायत की थी, और अब तुमको भी यही हिदायत करते हैं कि खुदा से डरते हुए काम करो। लेकिन अगर तुम नहीं मानते तो ना मानो। आसमान और जमीन की सारी चीजों का मालिक अल्लाह ही है, और वो बेनियाज है और हर तारीफ का मुस्तहिक। हाँ, अल्लाह ही मालिक है उन सब चीजों का जो आसमानों में है और जो जमीन में है, और कारसाजी के लिए बस वही काफी है। अगर वो चाहे तो तुम लोगों को हटाकर तुम्हारी जगह दूसरों को ले आए, और वो उसकी पूरी कुदरत रखता है। अब देखिए, इन्हीं मुनाफिकीन को और उन अहले किताब को जो मुंह पर तो बड़ी चिकनी चुपड़ी बातें किया करते थे आपसे सल्लम से मुसलमानों से, लेकिन पीछे जो है नहायत ही ज्यादा दुश्मनी और बोझ रखते थे। तो अल्लाह ताला बार बार हमें याद दिला रहे हैं कि इनके बुक्स का सबब ये है कि अल्लाह ने ये मनसब उनसे लेकर तुम्हें दे दिया। लेकिन अब तुम्हें दे दिया तो ये ना हो कि अब तुम भी इतराने और अकड़ने वाले बनो और तुम भी उन्हीं की तरह हरकतें करने लगो। जो शख्स महज सवाब दुनिया का तालिब हो, उसे मालूम होना चाहिए कि अल्लाह के पास सवाब दुनिया भी है और सवाब आखरत भी, और अल्लाह समीम बसीर है। तो देखिए, ये मौजू हम कल भी पढ़ते हुए आए हैं ये बहुत सारी मर्तबा इंसान अपनी आखिरत की फिक्र इसलिए नहीं करता है क्योंकि उसे लगता है कि भाई अगर इन सारे कामों में पड़ूंगा तो मेरी दुनिया पीछे रह जाएगी। अल्लाह ताला फरमाता है नहीं, ये दुनिया भी सिर्फ तुम अपनी सही से नहीं हासिल करते हो, तुम्हारी सही को जब हम जिला बख्शते हैं
तब कहीं जाकर तुम्हारी सही कामयाब होती है, समर आवर होती है। तो अल्लाह पर यकीन रखो, अल्लाह पर भरोसा रखो। ए लोगों, जो ईमान लाए हो, इंसाफ के अलमबरदार और खुदा वास्ते के गवाह बनो। अगरचे तुम्हारे इंसाफ और तुम्हारी गवाही की जद खुद तुम्हारी अपनी जात, अब देख, और तुम्हारे वालदेन और रिश्तेदारों ही पर क्यों ना पड़ती हो। अब देखिए, अल्लाह ताला जो है हमें बार बार इस बात को जो है हमारे सामने लेकर आ रहे हैं कि तुम्हारा एक काम है, तुम्हारी एक जिम्मेदारी है, तुम्हारा एक मनसब है जिस पर हमने तुम्हें फायज किया है। तुम दुनिया में सिर्फ इसलिए नहीं भेजे गए हो कि खाओ पियो, जिस तरह से जानवर खाता है, पीता है, सोता है, आराम करता है और एक दिन मर कर चला जाता है, बल्कि तुम्हें हमने इंसान बनाया, एक शर्फ बख्शा और उसके साथ साथ तुम्हें इस मनसब पर हमने ठहराया है। तो जो जिम्मेदारियां हैं तुम्हारी, और उस जिम्मेदारी को कायम करने के लिए हम पर जो हम लाइक यू नो जिस तरह का माशरा और जिस तरह की सोसाइटी हमें बनानी है, उसमें जिस किस्म की लेजिस्लेशन हमें चाहिए, उसको अल्लाह ताला यहाँ खोल खोल कर हमारे लिए एक्सप्लेन कर रहा है। तो फरमाया कि तुम क्या बनोगे, कवामीन बिलकिस्त। देखिए, किस्त जो है ये हमारे दीन की असास है, ये अदल और इंसाफ, और ये अदल और इंसाफ जो है इसको, इस पर ना सिर्फ हमें खड़ा होना है, बल्कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम्हें दुनिया में जो है इस किस्त को कायम करना है। और फिर उसकी उसका उसका जो मुतालबा है वो इतना शदीद है कि फिर वो चाहे तुम्हारे अपने ही खिलाफ क्यों ना पड़ रही हो। परी के मामला खा मालदार हो या गरीब, अल्लाह तुमसे ज्यादा उनका खैफा है, लिहाजा अपनी ख्वाहिश नफ्स की पैरवी में अदल से बाज ना रहो। कि अदल का, रास्ती का, इंसाफ का दामन जो है कभी ना छोड़े। अल्लाह ताला तू हमें ये शऊर अता कर, तू हमें ये तमीज अता कर कि हम हर मामले में इंसाफ और रास्ती पर कायम रहें और किसी भी मामले में इंसाफ और अदल और रास्ती से ना हटें। और अगर तुमने लगी लिपटी बात कही या सच्चाई से पहले कहीं बचाया, तो जान रखो कि जो कुछ तुम करते हो अल्लाह को इसकी खबर है। अब देखिए, ये कैसे होता है, यू नो, अदल से जो कॉम्प्रोमाइज होता है, इंसाफ से जो कॉम्प्रोमाइज होता है, वो इन इन वजह से होता है कि इंसान जो है अपनी अपनी हवा, अपनी डिजायर, अपनी अपनी ख्वाहिशात के जो है पीछे पड़ जाता है। और फिर इसका इजहार कैसे होता है, या तो ये कि वो लिपटी बात करता है, बातें बनाता है, या जो है सच्चाई से पहलू तय करता है। तो ये दोनों चीजों से जो है बाज रहो। ऐ लोगों, जो ईमान लाए हो, ईमान लाओ अल्लाह पर, उसके रसूल पर, उस किताब पर जो अल्लाह ने अपने रसूल पर नाजिल की है, और हर उस किताब पर जो इससे पहले वो नाजिल कर चुका है, जिसने अल्लाह और उसके मलाइका और उसकी किताबों और उसके रसूलों और रोजे आखिरत से कुफ्र किया, वो गुमराही में भटक कर बहुत दूर निकल गया। तो देखिए, यहाँ कहा गया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिन, या लोगों, जो ईमान लाए, ईमान लाओ। हमें अब एक इंसान जो ऑलरेडी ईमान ला चुका है, वो ईमान कैसे लाए? तो इससे पता चला कि ईमान के भी दर्जे हैं, ईमान के भी लेवल्स हैं। तो ऐ लोगों, जो ईमान लाकर पहले दर्जे में दाखिल हो गए हो, अब तुम मजीद इसमें जो है गहराई में पहुंचो, इसके और लेवल्स जो है इसके उसके उबूर करो, उसके कवर करो, और अपने इस ईमान में और मानवियत और मीनिंग और सेंस जो है वो पैदा करो। रहे वो लोग जो ईमान लाए, फिर कुफ्र किया, फिर ईमान लाए, फिर कुफ्र किया, फिर अपने कुफ्र में बढ़ते चले गए, तो अल्लाह हरगिज इनको माफ ना करेगा और ना कभी उन्हें राह रास्त दिखाएगा। तो ये कौन लोग हैं जिन्होंने मजहब को, दीन को एक मजाक बना रखा हुआ है, एक लिबास की तरह चेंज करते हैं। कभी तो यहाँ की रुख हुआ, यहाँ की हवा चली तो वहां मुड़ गया, वहां की हवा चली तो वहां मुड़ गया। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि नहीं, ये रविश अल्लाह को नापसंद है। और जो मुनाफिक अहले ईमान को छोड़कर काफिरों को अपना रफीक बनाते हैं, उन्हें ये मसविदा सुना दो कि उनके लिए दर्दनाक सजा तैयार है। तो बहुत सारे लोग जो बेजा हिमायत करते थे, यू नो, इन मुनाफिकीन और अहले किताब की, तो उनके ताल्लुक से अब अल्लाह ताला ने फाइनली ये फरमा दिया कि तुम्हें उनको अपना दोस्त मोमिनीन के मुकाबले में बनाने की कोई जरूरत नहीं है।
क्या ये लोग इज्जत की तलब में उनके पास जाते हैं, हालांकि इज्जत तो सारी की सारी अल्लाह ही के लिए है। अल्लाह इस किताब में तुमको पहले ही हुक्म दे चुका है कि जहां तुम सुनो कि अल्लाह की आयत के खिलाफ कुफ्र बका जा रहा है, उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, वहां ना बैठो जब तक कि लोग किसी दूसरी बात में ना लग जाएं। तो ऐसी महफिलों का हिस्सा हमें कभी नहीं बनना है। अब अगर तुम ऐसा करते हो तो तुम भी उन्हीं की तरह हो। जानो कि अल्लाह मुनाफिकों और काफिरों को जहन्नुम में एक जगह जमा करने वाला है। ये मुनाफिक तुम्हारे मामले में इंतजार कर रहे हैं कि ऊंट किस करवट बैठता है। अगर अल्लाह की तरफ से फतेह तुम्हारी हुई तो आकर कहेंगे क्या हम तुम्हारे साथ ना थे? अगर काफिरों का पल्ला भारी रहा तो उनसे कहेंगे क्या हम तुम्हारे खिलाफ लड़ने पर कादिर ना थे और फिर भी हमने तुमको मुसलमानों से बचाया? बस अल्लाह ही तुम्हारे और उनके मामले का फैसला कयामत के रोज करेगा। और इस फैसले में अल्लाह ने काफिरों के लिए मुसलमानों पर गालिब आने की हरगिज कोई सबील नहीं रखी है। ये मुनाफिक अल्लाह के साथ धोखाबाजी कर रहे हैं, हालांकि दर हकीकत अल्लाह ही ने इन्हें धोखे में डाल दिया। अब मुनाफिकों की चंद सिफात गिनाई गई। जब ये नमाज के लिए उठते हैं तो कसम खाते हुए, यानी नमाज का जब तक ये आखिर वक्त नहीं हो जाए नहीं उठेंगे, और उठेंगे भी तो बड़ी बेदिली से और महज लोगों को दिखाने के खाते, और खुदा को कम ही याद करते हैं। अब हो सकता है हम नमाज लोगों को दिखाने के खातिर नहीं करते हो, लेकिन हो सकता है हम इस दूसरी बीमारी में मुबतला हो कि हम नमाज में हर एक चीज का ख्याल कर लेते हैं सिवाय अल्लाह को याद करने के। तो अल्लाह हमें ऐसी नमाजों से महफूज और मामून रखे जो कयामत के दिन गंदे कपड़ों की तरह हमारे मुंह पर जो है वो फेंक दिए जाएंगे। अल्लाह ताला हमें ऐसी नमाजें पढ़ने की तौफीक अता करे, हमारे लिए रास्ता आसान करे जिसके जरिए से हम अल्लाह ताला का कुर्ब जो है इस दुनिया में भी महसूस करेंगे। कुफ्र और ईमान के दरमियान डावाडोल है, ना पूरे इस तरफ है ना पूरे उस तरफ। जिसे अल्लाह ने भटका दिया हो उसके लिए तुम कोई रास्ता नहीं पा सकते। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, मोमिनों को छोड़कर काफिरों को अपना रफीक ना बनाओ। क्या तुम चाहते हो कि अल्लाह को अपने खिलाफ सरी हुज्जत दे दो? यकीन जानो कि मुनाफिक जहन्नुम के सबसे नीचे तबके में जाएंगे और तुम किसी को उनका मददगार ना पाओगे। अलबत्ता जो उनमें से तायब हो जाए, तौबा कर ले, वह असलहू और अपने तर्ज अमल की इसलाह कर ले, वातसिमु बिल्लाह और अल्लाह का दामन थाम ले, वह अखलसू दीनहुम और ये कि अपने दीन को अल्लाह के लिए खालिस कर दे। ऐसे लोग मोमिनों के साथ हैं और अल्लाह मोमिनों को जरूर अजर अजीम अता फरमाएगा। तो उससे उस मुनाफिकत से निकलने की राह भी हमें बता दी। आखिर अल्लाह को क्या पड़ी है कि तुम्हें खामखा सजा दे अगर तुम शुक्रगुजार बने रहो और ईमान की रविश पर चलो। अल्लाह बड़ा कदरदान है और सबके हाल से वाकिफ है। यहाँ पर जो है कुरान का 5वां जुज इसकी तफसीर जो है वो तमाम होती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे लिए इन तालीमात पर अमल करना आसान बना दे। अल्लाह ताला हम तेरी इस रस्सी से चिमट जाना चाहते हैं। अल्लाह ताला तू हमें इखलास से नियत अता कर। अल्लाह ताला तू हमें अज़्म के साथ इससे चुनता रहने वाला बना। अल्लाह ताला हमारा शुमार मुनाफिकों में ना हो। अल्लाह ताला हमें ईमान की कमजोरी से बचा। अल्लाह ताला तू हमें कजरवी से बचा बाद इसके कि तूने हमें हिदायत से सरफराज कर दिया है। अल्लाह ताला तू हमें अपने ईमान में और ज्यादा गहराई और बसीरत हासिल करने वालों में शामिल फरमा दे। अल्लाह ताला तू हमारे इल्म में इजाफा फरमा, वो इल्म जो हमारे अंदर तेरी खशियत पैदा करे, वो इल्म जो हमारे अंदर तेरा ऐसा तकवा पैदा करे कि हमें तेरी नाफरमानी से कराहियत और घिन आने लगे। तेरी नाफरमानी और तेरे तेरे अहकामात की नाफरमानी जो है हमें नागवार लगने लगे। अल्लाह ताला हमें तेरी ऐसी मोहब्बत अता कर कि तेरे हर हुक्म को बजा लाना हमारे लिए हमारी जिंदगी की सबसे फरहत बख्श और सबसे जॉयस एक्टिविटी बन जाए। अल्लाह ताला हमें
हमारे ईमान में खालिस कर, और ये हिदायत जो तूने अहले ईमान के लिए नाजिल फरमाई हैं, अल्लाह ताला इसका नुजूल हमारे दिलों पर हो। अल्लाह ताला कुरान करीम को हमारे हक में गवाही देने वाला बना दे। अल्लाह ताला तेरी इस किताब को हमारे दिल की बहार बना दे, हमारे गमों का मदावा बना दे। अल्लाह ताला हमें और हमारी जुरियत को सिरात मुस्तकीम पर चला। अल्लाह ताला मुसलमानों की मदद फरमा। अल्लाह ताला मस्जिद अक्सा को इन गाजिबों के कब्जे से आजाद करा दे। अल्लाह ताला फिलिस्तीनियों को राहत अता कर। अल्लाह ताला उन्हें काफिरों के इनकी चालों से बचा, इनके मकर से बचा। अल्लाह ताला इनके लिए तू रास्ते आसान कर, उन्हें आफियत अता कर। अल्लाह ताला मुसलमानों को हर मुल्क में हर खुली मकान, अल्लाह उन्हें आफियत अता कर। अल्लाह हम तुझसे दुआगु हैं कि तू हमें हिदायत दे, हाथ पकड़ कर हमें सीधे रास्ते पर चला दे। अल्लाह ताला हमें इस्तिकामत अता कर, और आफियत के साथ ईमान की सलामती के साथ हमें इस दुनिया में रख, और ईमान ही पर हमारा खात्मा कर। आमीन सुम आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह व शुक्रान। सुभानल्लाहि व बिहम्दिही सुभानकल्लाहुम्मा नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुक व नतूबु इलैक। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाहु व शुक्रान। इंशाअल्लाह ताला कल 11 बजे हम कुरान करीम के 6ठे पारे की तलावत करेंगे इंशाअल्लाह ताला।